لبيك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم نفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي يا معلم إبراهيم علمني يا مفاهم سليمان فاهمني ربي يسر لا تسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين اللہ کے کرم سے اس کی توفیق سے ہم نے کل چوتھے پارے کو کمپلیٹ کیا تھا اور اس کے آخر میں دیکھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محرمات کے بارے میں بتایا تھا وہ عورتیں جن سے نکاح جائز نہیں ہے. آج کا پارا بڑا خوبصورت پارا ہے اور اس کا نام کیا ہے والمحسنات وہ عورتیں جو پاکیزہ ہوتی ہیں جو پاک باز ہوتی ہیں. فیمنزم کا پروپیگنڈا اچھالنے والے لوگ اگر دیکھیں قرآن کو اور غور و فکر کریں تو جتنے قرآن نے حقوق عورتوں کو دیے کسی کتاب نے نہیں دیے. اس قرآن میں الرجال مرد کے نام پہ تو کوئی صورت نہیں ہے لیکن سورہ نساء ہے. کسی پارے کا نام جو ہے وہ مردوں سے ریلیٹ نہیں کرتا لیکن اس پارے کا نام کیا ہے والمحسنات پاک باس عورتیں. اور اس میں ہمارے لیے بینگ لیڈیز بہت سے لرننگ پوائنٹس ہیں. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ بہت ہی الرٹ ہو کے اس بارے پہ غور و فکر کریے گا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا مانگیے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محسنات کی جو صفات بتائی ہیں وہ ہم میں آ جائیں اور تمام وہ چیزیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ناپسند ہیں جو ایک مسلمان ایمان والی عورت میں نہیں ہونی چاہیے وہ ہم سے دور کر دی جائیں. حسن کہتے ہیں قلعے کو. جو شادی شدہ ایک عورت ہوتی ہے وہ بھی ایک قلعے میں ہوتی ہے. جب اس کا نکاح ایک مرد سے ہو جاتا ہے تو وہ اس کی حفاظت میں آ جاتی ہے اور وہ کمپلیٹلی ایک محفوظ ماحول میں آ جاتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والمحسنات من النساء اور شوہر والی عورتیں تم پر حرام ہیں. پچھلے پارے کا جب اینڈ ہوا تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے محرمات کا بتایا تھا لیکن شادی شدہ عورتوں کا نہیں بتایا. کیوں؟ شادی شدہ عورت سے کسی اور بندے کی شادی ہو سکتی ہے کیونکہ یہ ابدی محرمات نہیں ہیں. مباحات کا دائرہ بہت وسیع ہے, محرمات کا دائرہ بہت چھوٹا ہے. تو ہمیں بہت دھیان سے دیکھنا پڑے گا کہ کون کون سے وہ رشتے ہیں جو ہمارے محرم ہیں اور ہمارے نامحرم ہیں. اور شوہر والی عورتیں تم پر حرام ہیں سوائے کافروں کی عورت کے جو تمہاری ملک. یہاں پہ مراد لونڈی یا غلام ہے. تم پر اللہ کا لکھا ہوا اور ان عورتوں کے علاوہ سب تمہیں حلال ہے. یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. آگے ہم دیکھیں اگر تو نکاح کے پانچ ارکان
जो बुनियादी अरकान होते हैं निकाह के वो बताए जा रहे हैं कि अगर निकाह करना है तो ये चीजें पूरी करनी पड़ेंगी। ये तुम पर अल्लाह का लिखा हुआ है और इन औरतों के अलावा सब तुम्हें हलाल हैं, यानी जो महरमात हैं जो अल्लाह ताला ने हमें बता दी और वो औरतें जिनकी शादी हुई हुई है उनसे तुम शादी नहीं कर सकते, उसके अलावा तमाम औरतें जो हैं वो तुम पे हलाल हैं। इसके अलावा सब तुम्हें हलाल है कि तुम इन्हें अपने मालों के जरिए निकाह करने को तलाश करो। तो निकाह करने के 5 अरकान में से एक रुकन क्या है कि रिश्ता मांगा जाए। सबसे पहला रुकन क्या आता है कि रिश्ता मांगा जाए, और यहाँ पे आ रहे अपने मालों के जरिए, यानी उनका हक मेहर होना मस्त है। ये निकाह के 5 अरकान में से दूसरा रुकन है निकाह कि तुम इन्हें अपने मालों के जरिए निकाह करने को तलाश करो, ना कि जिना करने को। यानी सिर्फ टाइम पास के लिए आप शादी नहीं कर सकते, आपने अगर शादी करनी है किसी से तो क्यों करनी है कि अपने दिल में पूरी नीयत हो कि मैं तमाम जिंदगी उससे निभाह करूंगी। लेकिन आज के दौर के फितनों में ये देखा गया, ये भी बड़ा फितना है कि हाँ अभी मुझे बड़ी अच्छी लग रही शादी कर लो, हाँ आप दिल भर के तो तलाक दे दो। और पहले तो ये सिर्फ मर्दों के लिए कहा जाता था, अब तो ये बहुत फेस चल रहा है। लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, शादी उसी सूरत में करोगे, रिश्ता उसी सूरत में मांगोगे जब दिल से राजी हो कि मैं इसको निभाऊंगा। सिर्फ टेम्पररी टाइम पास के लिए क्या हमारा रिलीजन इजाजत देता है कि हम निकाह करें? तो इस तरह के तमाम निकाह जो हैं वो मना है। इधर से ही ये निकला है कि हलाले के लिए जो टेम्पररी निकाह किया जाता है या किसी मुआहदे के साथ निकाह किया जाता है वो भी एक बिल्कुल मना है। तो इनमें से जिन औरतों से निकाह करना चाहो इनके लिए मुकर्रा मेहर इन्हें दे दो, यानी हक मेहर वो सबसे पहला गिफ्ट है जो एक मियां अपनी बीवी को देता है, उसे वेलकम कहता है और उसे कहता है कि आज से जो कुछ मेरा है वो तुम्हारा है, और उसको एक क्या देता है, एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन कि तुम मेरी जिंदगी में शामिल हो गई हो। जहां पे हम बच्चियों को ये बातें बताते हैं, बच्चों को भी बताएं, लड़कों को भी बताएं कि आपने क्या क्या नियत रख के आपने रिश्ते का आगाज करना है। और मुकर्रा मेहर के बाद अगर तुम आपस में किसी मकदार पर राजी हो जाओ तो इनमें से तुम पर कोई गुनाह नहीं। ये हम पीछे बारे में पढ़ चुके हैं कि हक मेहर दे दिया जाए, अगर वो बीवी आधा ले और आधा के मैंने नहीं लेना या पूरा ही के मैंने नहीं लेना, ये टोटली औरत पे डिपेंड करता है। लेकिन मर्द उसे फोर्स नहीं कर सकता कि माफ करो। हाँ, औरत अगर करना चाहिए उसको अल्लाह ने अथॉरिटी दी है, लेना चाहे तब भी कोई मना नहीं है। लेकिन ये अथॉरिटी किसकी है, ये फैसला किसका है, औरत का। बेशक अल्लाह इल्म वाला हिकमत वाला है, और तुम में से जो कोई इतनी कुदरत ना रखता हो कि आजाद मुसलमान औरतों से निकाह कर सके तो इन मुसलमान कनीजों से निकाह कर ले जो तुम्हारी मिल्क में हैं। अगर देखा जाए तो पहले क्या होता था कि बहुत से मुसलमान बहुत अच्छे थे लेकिन उनके पास रिसोर्सेज नहीं होते थे कि वो अच्छे घराने की औरतों से शादी कर सके। मोहसिन जो लव्स है ये दो मानों में आता है कि मोहसिना कौन सी औरत होती है, एक जिसका जो के अपने खानदान उसका इतना अच्छा हो, अपने खानदान के किले में हो। औरत सबसे पहले तो अपने बाप के किले में होती है ना, अपने खानदान के किले में होती है, उसके बाद वो किसके किले में चली जाती है, शौहर के किले में। तो मोहसिना कौन सी औरत है जो अपने खानदान के किले में हो और वो औरत जो है वो उसमें बहुत अच्छे तरीके से रह रही है। अब एक बात जो हमारी सोसाइटी बिल्कुल अंडरस्टैंड नहीं करती, अगर एक बाग का फूल है वो जंगल में सरवाइव कर सकता है? लेकिन जंगल का फूल बाग में सरवाइव कर सकता है? बड़े घर की बच्चियों को लाने की ख्वाहिश तो हम सबकी बहुत होती है, लेकिन उसके बाद हम क्या कहते हैं कि वो आए अपना लाइफस्टाइल हमारे अकॉर्डिंगली बिल्कुल चेंज कर ले और वो आदतें जो उसको अपने किले में फैसिलिटीज दी गई थी उनको छोड़ दे, क्या ये भी जुल्म नहीं है? रिश्ता करने से पहले ये भी देखो, ये जरूर देखो कि जिस बच्ची को लेकर आ रहे हो उसको वो बेसिक चीजें, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट लग्जरीज, वो बेसिक चीजें जिसकी वो बच्ची यूज टू है आप उसे दे सकोगे कि नहीं दे सकोगे? अगर आप नहीं दे सकते तो क्या करो, ये देखिए, आजाद और तुम में से जो कोई इतनी कुदरत ना रखता हो कि आजाद मुसलमान औरत से निकाह करो, क्योंकि आजाद मुसलमान औरत होगी उसका एक लिविंग स्टैंडर्ड होगा,
उसका एक किला ऑलरेडी इतना मजबूत है, वो दूसरे किले में कुछ दे के ही जाएगी ना, तो इन मुसलमान कनीजों से निकाह कर लो जो तुम्हारी मिल्क है। यहाँ पे तो लोंडियों की बात हो रही है, लेकिन क्या कहा जा रहा है कि अगर नहीं तुम्हें लगता कि तुम अफोर्ड कर सकते हो, तुम्हारे फाइनेंशियल हालात नहीं है, तो तुम अपने से कम लेवल की बच्चियों से शादी कर लो, चीज में अटके रहो, इसमें कोई कबाहत नहीं है। और अल्लाह तुम्हारे ईमान को खूब जानता है, तुम सब आपस में एक जैसे हो, तो इनके मालिकों की इजाजत से इनके निकाह कर लो और अच्छे तरीके से इन्हें इनके मेहर दे दो, इस हाल में कि वो निकाह करने वाली हो, ना जिना करने वाली, ना पोशीदा आशना बनाने वाली। औरत कौन सी होती है जो निकाह करना चाहे, ना जिना करना चाहे खुदा ना खास्ता, और ना पोशीदा दोस्तियां करने वाली। क्या इस्लाम हमें इजाजत देता है कि मर्द और औरत जस्ट फ्रेंड्स हों? लड़के लड़की की दोस्ती पहले एक्सपेक्टेड थी, अब दुनिया में एक्सेप्टेड हो गई है। तिर्मिजी की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहीं भी एक मर्द और एक औरत तन्हा होते हैं तो इनके साथ तीसरा शैतान होता है। बेटा जो आज चीजें हमें इतनी कॉमेडी करके बता देगी ना कि मेन एंड वुमेन आर इक्वल एंड दे कैन बी जस्ट फ्रेंड्स, औरत और मर्द कभी सिर्फ दोस्त हो ही नहीं सकते। और इस बात को किसने निगेट किया है? किसी बंदे ने नहीं, अल्लाह ताला ने ये कानून हमें बता दिए। तो मोहसिना औरत कौन सी होती है जो जिना भी नहीं करती और पोशीदा दोस्तियां भी नहीं करती? जो ऊपर आयत गुजरी है जहां पे लिखा है मालिकों की इजाजत से इनके निकाह कर दो, जब नया नया इस्लाम आया था तो बहुत सी औरतें मुसलमान हुई थी और मर्द भी हुए थे, ठीक है, तो वो आपस में निकाह नहीं कर पाते, उनके मालिक होते थे, क्योंकि उस वक्त गुलामों का कॉन्सेप्ट था, लोंडी कॉन्सेप्ट था, तो उनके मालिकों का ये डिसीजन था, उनके मालिकों को ये इख्तियार दिया गया था कि अगर आप चाहें तो लोंडी का अपनी किसी अच्छे बंदे से निकाह कर दें। हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में सब जानते हैं कि उन्होंने इस्लाम के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी। ये अबू जहल का एक चचा था जो एक शरीफ इंसान था, ये इसकी लोंडी थी। फिर जब यासिर, जिन्होंने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया और वो मक्के में आके आबाद हो गए, इन्होंने अबू जहल के चचा से इजाजत लेकर इन्हीं लोंडी सुमैया से शादी कर ली। और इनसे फिर कौन पैदा हुए थे? हजरत अमार बिन यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हो। अब जो अबू जहल का चचा था वो तो शरीफ इंसान था, लेकिन जब उनकी डेथ हो गई तो ये उनकी जो थी इख्तियार कि वो कैसे रखेंगे, ये अबू जहल के पास चला गया। और अगर आप मक्की दौर का शुरू पढ़ें तो आप देखेंगे कि अबू जहल ने बहुत ज्यादा मजालिम ढाए थे उन पे। तो उस वक्त में ये अथॉरिटी दी गई कि जो लोंडियां होती हैं, अब ये कॉन्सेप्ट नहीं वैलिड, जो लोंडियां थी उनके जो मालिक थे उस वक्त के, जिनके अंडर वो काम करती थी, जिनके अंडर वो जेर निगरान थी, वो डिसाइड कर सकते थे। आगे अगर देखें, फिर जब इनका निकाह हो जाए तो अगर वो किसी बेहयाई का इर्तकाब करें तो इन पर आजाद औरतों की निस्बत आधी सजा है। क्यों? आजाद औरतों की निस्बत गुलाम की आधी सजा है। क्यों? क्योंकि वो तो डिप्राइव है, एक गुलाम है, उसको हो सकता है किसी की किस्म की सिक्योरिटी मिल रही हो, कोई उसको बेनिफिट मिल रहा हो, या वो इतनी दुखी हो कि उसे इंसेंटिव मिल रहा हो उसको आधी, लेकिन जो आजाद औरत है उसको तो अपने घर में सब कुछ मिल रहा है, उसको हो सकता है लग्जरी ना मिल रही हो, सो कॉल्ड ब्रांडेड सूट ना मिल रहे हो, खाने को पिज्जे बर्गर ना मिल रहे हो, लेकिन घर में तो सब कुछ मिल रहा है, और फिर क्या है, तो उसको पूरी सजा दी जाएगी। ये तुम में से इस शख्स के लिए मुनासिब है जिसे बदकारी में पड़ जाने का अंदेशा है, यानी जिसको लगता है कि मैं खुदा ना खास्ता मेरे ऊपर अपना जो मेरी जिनसी ख्वाहिश है वो इतनी गालिब आ चुकी है कि अगर मैंने शादी ना की मैं किसी भी किस्म की बुराई में फंस जाऊंगा, तो उसे क्या कहा गया कि तुम गुलाम लोंडी से शादी कर लो इंस्टेड कि तुम गलत काम करो। इससे हमें भी एक बहुत बड़ा लेसन मिलता है, अगर हमें लगता है कि हम अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, अपने जज्बात को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, अपने शहवात को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तो अपने पेरेंट्स को कहें कि हमारी शादी करा दे इंस्टेड कि हम गलत काम करें। और पेरेंट्स को भी चाहिए कि यही ना सोचते रहें कि क्या होगा आगे क्या होगा, बड़े खजाने जो है वो खाली हो जाते हैं, खाली खजाने भर जाते हैं, ये सारे नसीबों की बात है। इसको जहन में रखते हुए जब अच्छे नेक रिश्ते आए तो शादियां जरूर कर दी जाएं। ये तुम में से इस शख्स के लिए मुनासिब है जिसे बदकारी में पड़ जाने का अंदेशा है, और तुम्हारा सब्र करना तुम्हारे लिए बेहतर है। लेकिन अगर नहीं ऐसी पॉसिबिलिटी, तो ये नहीं कहा जा रहा कि नहीं मान रहे तो तुम्हें खुली इजाजत है कि गलत काम करो,
लेकिन तुम्हारा सब्र तुम्हारे लिए बेहतर है, और इससे मुश्किल सिचुएशन में क्या चीज आपकी मदद करेगी? सब्र और नमाज। जी, हम पीछे देख रहे थे कि अरकान निकाह कौन से हैं, तो उनमें हमें पहला पॉइंट मिला था कि रिश्ता मांगा जाए, दूसरा हक महर जो है वो मुकर्रर किया जाए, तीसरा ये है कि अहदे निकाह किया जाए, यानी ये पूरी आपकी आपका इरादा हो कि आप इस शादी को निभाएंगे, चौथा है वली मौजूद हो। यहाँ पे मालिक की बात हुई, लेकिन इस्लामी मौशे में वली के बगैर निकाह नहीं हो सकता। ये यंग बच्चियां जो मेरी सुन रही है, इस बात को बहुत ज्यादा जहन में रखें। आजकल हमारे ड्रामास में इतने गलत कॉन्सेप्ट्स दिखाए जा रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक नहीं है। वली की मौजूदगी के बगैर निकाह नहीं हो सकता। सबसे पहले वली कौन होता है? बाप। बाप नहीं है तो भाई, भाई नहीं है सो ऑन, ये पूरी एक लिस्ट है, तो ये बहुत क्लियर कर ले। और पांचवी चीज क्या है? शादी का ऐलान किया जाए, शादी पोशीदा ना हो। ऐलान क्यों करते हैं? क्योंकि अब ये औरत ये मेरे किले में आ चुकी है, अब ये मेरी जिम्मेदारी है, अब ये मेरी इज्जत है, इसलिए ऐलान करना जरूरी है। तो ये पांच अरकान हैं निकाह के, इनको जरूर जहन में रखें। और फिर औरत क्या करेगी कि अपनी इस्मत की पाबंदी करेगी, जिना की तरफ रागिब नहीं होगी और छुपी दोस्तियां बिल्कुल नहीं करेगी। इंस्टेड कि आप रॉन्ग स्टेप्स लें, किसी भी अकल वाले से जरूर हेल्प लें, और सबसे पहले अपने पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस में जरूर लें। ये तुम में से इस शख्स के लिए मुनासिब है जिसे बदकारी में पर जाने का अंदेशा है। किसके लिए मुनासिब है? जिसे लग रहा है मैं गलत काम हो जाएगा। और देखिए, ये चीजें जैसे भूख हमारी फितरत में डाली गई है ना, अंदर प्यास डाली गई है, ठीक है, इसी तरह ये चीज अल्लाह ने हमारे अंदर डाली है। बलूगत क्या होती है? जब बालिग हो जाते हैं एहसास अंदर आ जाते हैं। इसमें खुदा ना खास्ता आप लोगों का कसूर नहीं है, ये फितरत की चीज है। इसको फिर हमने डायरेक्शन देनी है। डायरेक्शन क्या देनी है? बहुत से बच्चे होते हैं इतने बड़े हो जाते हैं लेकिन उनके अंदर वो फीलिंग्स नहीं होती, वो विद टाइम। कुछ बच्चे होते हैं जिनके अंदर जल्दी डेवलप हो जाती है, जल्दी होगी, पेरेंट्स को कहे हमें शादी करा दो, और पेरेंट्स का काम क्या है कि अच्छा रिश्ता ढूंढ के करा दें, और फ्यूचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो तो वैसे भी अल्लाह पे है, तो इतना ना सोचें। ये तुम में से इस शख्स के लिए मुनासिब है जिसे बदकारी में पड़ जाने का अंदेशा है, और तुम्हारा सब्र करना तुम्हारे लिए बेहतर है, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। युरीदुल्लाहु, अल्लाह चाहता है कि अपने काम तुम्हारे लिए बयान कर दे, और तुम्हें तुमसे पहले लोगों के तरीके बता दे, और तुम पर अपनी रहमत से रुजू फरमाए, और अल्लाह इल्म और हिकमत वाला है। अल्लाह ताला देखे, कुरान पाक में हमें ये चीजें बता रहे हैं, तो हम लोग क्यों नहीं इन चीजों के बारे में अपनी औलाद से बात करते? और बहुत सफोकेशन फील की है यंग लॉट में। हम कहते हैं बेशर्मी की बातें करो, बेशर्मी की बातें नहीं है, एक लिमिट में रहते हुए ये बातें करना और बताना बहुत जरूरी है, ताकि अगर किसी बच्चे को किसी लेवल की प्रॉब्लम है वो अपने माँ बाप से रुजू जरूर कर सके। और अल्लाह तुमसे अपनी रहमत से रुजू फरमाना चाहता है, अल्लाह बता रहा है क्योंकि अल्लाह तुम पे रहम करना चाहता है। और जो लोग अपनी ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं वो चाहते हैं कि तुम सीधी राह से बहुत दूर हो जाओ। जो बंदा गलत काम कर रहा होता है वो ये नहीं चाहता कि सब भी गलत काम करें। क्यों? ताकि मुझे लाइसेंस मिल जाए, ताकि मैं कहूँ सभी ये कर रहे हैं। और एक गलत काम जो हम सब कर रहे होते हैं, हम कहते हैं आजकल तो सभी ये कर रहे हैं तो अब हमें तो करना ही पड़ेगा, गो विद द फ्लो भाई, जैसे कहते हैं जिधर की हवा है उसके साथ बहते जाओ। लेकिन इस्लाम तो हमें ये नहीं दिखाता। इस्लाम हमें कहता है अल्लाह के नॉर्म्स को अपने सामने रखो, उनसे सीखते जाओ, और जो अल्लाह ने कहा है उसको फॉलो करो। अल्लाह चाहता है कि तुम पर आसानी करे, और आदमी कमजोर बनाया गया है। वखुलिकल इंसानु ज़ईफन, और आदमी कमजोर बनाया गया है। हम एक्सेप्ट नहीं करते कि हम कमजोर हैं, हम हर वक्त बहुत पावरफुल बनना चाहते हैं, हम हर वक्त शो करना चाहते हैं नहीं नहीं मैं बहुत पावरफुल हूं, मैं कर सकता हूँ। अल्लाह ताला ने इंसान को क्या बनाया? कमजोर। अब हर बंदे की कमजोरी फर्क होगी, किसी की माल की कमजोरी है, किसी की चीजों की कमजोरी है, किसी की और तरह की कमजोरी है, तो इस चीज को एक्सेप्ट करें। और अल्लाह ताला ने ये हदूद क्यों बनाई है, ये चीजें पढ़ के कि आपके दिल पे बोझ आ जाए, आप स्ट्रेस उड़ जाए, नहीं। अल्लाह कहते हैं मैं तुम पे रहम करना चाहता हूँ, क्योंकि जिसने जो चीज बनाई होती है, जो मैन्युफैक्चरर होता है, उससे पता तो ना एक एक पुर्जा कहाँ पे जाके सेट हो रहा है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने हम पे ये चीजें बयान कर दी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अम्वालकुम, ए ईमान वालों बातिल तरीके से आपस में एक दूसरे के माल ना खाओ, अलबत्ता ये कि वो तुम्हारी बाहमी रजामंदी से तिजारत हो। यहाँ जो पॉइंट आया है, एक दूसरे के नाहक माल खाना अलाउ नहीं है।
लेकिन अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, अगर फॉर इंस्टेंस मैं कह रही हूँ, अगर आपने एक कपड़ा खरीदा 1,000 रुपए का और आप कहते हैं, फिर आप उसको लेकर आए, फिर आपने उसमें डाला कि जी मैंने, मेरी ट्रैवलिंग कॉस्ट भी निकली, मेरा एफर्ट भी निकला, इसके ऊपर मैंने इतना प्रॉफिट लेना है, और फिर आपने आगे प्रॉफिट में भेजा, उसमें कोई बुराई कोई गुनाह नहीं है। लेकिन अगर आप ले आए, आपने सब कुछ ऐड कर दिया, लेकिन आपने झूठी कसमें खाना शुरू कर दी, नहीं नहीं ये तो मुझे मिलना ही इतने का है, नहीं नहीं ये तो है ही ऐसा, और आपने झूठ, आपने क्या किया, हलाल को हराम में कन्वर्ट कर दिया। ये इतनी सी बातें होती हैं। आपका जायज तरीके से कोई चीज लेके ट्रेडिंग करना और उसमें सच बोलना और प्रॉफिट ऐड करना, ये मना नहीं है, क्योंकि आपने एफर्ट लगाया है उसमें, आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसी में अगर झूठ की आमेजिश किसी भी तरह शामिल हो गई तो वो हराम हो जाएगा। और अपनी जानों को कत्ल ना करो, अपनी जानों को कत्ल ना करो, खुदकुशी इस्लाम में हराम है। और यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, वला तक्तुलू अनफुसकुम, अपनी जानों को कत्ल ना करो। खुदकुशी करने वाला शख्स कहते हैं कयामत तक उसी तरह अपने आप को मारता रहेगा, बेशक अल्लाह तुम पर मेहरबान है, और जो जुल्म और ज्यादती से ऐसा करेगा तो अन करीब हम इसे आग में दाखिल करेंगे, और अल्लाह पे बहुत आसान है। इन तज तनिबू कबाइरा मा तुन्हौना अन्हु, अगर कबीरा गुनाहों से बचते रहो जिनसे तुम्हें मना किया गया है, तो हम तुम्हारे दूसरे गुनाह बख्श देंगे। नुकफिर अनकुम सय्यातिकुम, तो हम तुम्हारे दूसरे गुनाह बख्श देंगे। वनुदखिलकुम मुदखलन करीमा, और तुम्हें इज्जत की जगह दाखिल कर देंगे। अगर कबीरा गुनाहों से बचते रहो, गुनाहों की तकसीम दो कैटेगरीज में की है, एक कबायर है और एक सगायर है। कबायर गुनाह, सबसे बड़ा कबीरा गुनाह क्या है, शिर्क, सबसे बड़ा कबीरा गुनाह है शिर्क। फिर फराइज का तंग करना, जितने फराइज अल्लाह ताला ने हमें बताए हैं, अगर हम उनको नहीं पूरा कर रहे तो वो क्या है, कबीरा गुनाह। आज हम नमाज ही नहीं पढ़ जो कि फर्ज है, और हम कहते हैं हम तो कोई कबीरा गुनाह कर ही नहीं रहे, हम तो कुछ कर ही नहीं रहे, वी आर वेरी प्राउड मुस्लिम्स। मुसलमान और काफिर में क्या एक चीज है जो उसमें डिफ्रेंसिएशन डालती है, तो ये कबीरा गुनाह है। किसी भी फर्ज को जो अल्लाह ताला ने हम पे फर्ज किया, और अगर हम अदा नहीं कर रहे, हम कबायर का इर्तकाब कर रहे हैं। उसके बाद हराम का इर्तकाब करना, किसी भी फॉर्म में हराम खाना या हराम रिलेशनशिप में पड़ना या कोई भी ऐसा काम करना जो हराम है, ये भी कबायर में है। सगायर में क्या है, छोटी छोटी कोताहियां कर देना, ऐसी कोताहियां जो कि हम कभी जानबूझ के नहीं भी करते, ऐसी अनकॉन्शियसली हो जाती हैं या हमारे माइंड में नहीं होता लेकिन बीइंग ह्यूमन हमसे हो जाती हैं, वो सगायर में आता है। इसमें हेल्दी एटीट्यूड क्या है, मुझे याद पड़ता है एक दौर था कि मैं नमाज पढ़ रही थी, तो एक किसी ने मुझे कहा आपकी तो नमाज ही नहीं होती, आप वहां पे आपकी ड्रेसिंग ऐसी है, हालांकि ड्रेसिंग फुल थी। हाँ ये है कि उनके लिहाज से शायद अप्रोप्रिएट नहीं थी। हम कौन होते हैं किसी को इस्लाम से मुतनफर करने वाले, पीछे बार बार पढ़ा गया है तकबलीग करने वाला, ये अच्छी बात भी किसी को पहुंचानी है तो कैसे पहुंचानी है, नरमी से, जबान को बिल्कुल नरम कर दो। जबान में हड्डी होती है, नहीं क्यों नहीं होती, ताकि वो नरम रहे, ताकि वो मुड़ जाए, ताकि उस वो सॉफ्ट रहे। अल्लाह ताला ने बनाई है ना, अल्लाह ताला की हिकमत देखें, इसमें हड्डी नहीं है ताकि हम सख्त बात ना करें, लेकिन हमने अपनी जबानों को तख्ते बना दिए। जो जबान मुंह से बात निकलती है ना, वो ऐसे असर करती है कि अगले का दिल टूट जाए। ये एक टिश्यू पेपर है, कैसा है, सॉफ्ट। अब एक एक जुमला कोई बोलेगा जो आपको बहुत बुरा लगता है लेकिन आपको बोला जाता है, बोलो, एक नहीं होती है, तुम्हें एक नहीं होती है, मोटी होगी हो, और तुम कपड़े ऐसे पहनती हो, तुम कपड़े ऐसे पहनती हो, और बातें बहुत करती हो, बातें बहुत करती हो, और जवाब देती हो, जवाब देती हो, और खाना पकाना नहीं आता, सफाई सही नहीं करती, जवाब देती। ये वो बातें हैं जो आपने की। अब देखिए, अब हमने इसको सीधा कर दिया, क्या ऐसी कंडीशन पहले जैसी है, ये वो इफेक्ट है जो हम अपनी जबान से दूसरों के दिलों पे डालते हैं और फिर कहते हैं हम तो गुनाह नहीं करते। क्या हमारा दीन ऐसा है जो हमारे अंदर दिल का ये हाल करता,
मैं बताऊं हमारी बच्चियां कितनी अच्छी हैं कि अगर उन्हें आराम से बात की जाए मैंने देखा सब सुनती है, लेकिन कहने का तरीका क्या है ये बहुत मैटर करता है। और अल्लाह सुभान व तआला कह रहे हैं अगर कबीरा भी कबीरा गुनाहों से तुम बचते रहोगे जिनसे तुम्हें मना किया गया है तो हम दूसरे गुनाह तुम्हारे बख्श देंगे और तुम्हें इज्जत वाली जगह दाखिल कर देंगे। यानी इतने स्ट्रिक्ट ना बन जाओ, जो कबायर से बच रहा है, जो कोशिश कर रहा है उसको हलाल ही ना करना शुरू कर दो, उसको जाके गरीबान ही से ना पकड़ लो, बल्कि उसको अप्रिशिएट करो, कोशिश करते रहो, कहना भी है तो प्यार से और तरीके से उसको कहो। और तुम इस चीज की तमन्ना ना करो जिससे अल्लाह ने तुम पर एक दूसरे को फजीलत दी है। क्या तमाम दुनिया में जो लोग हैं वो वैसे तो बराबर हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या सबको एक जैसा बनाया है? क्या सबका सोशल स्टेटस एक जैसा है? क्या सबका माइंड एक जैसा है? नहीं है ना। अल्लाह चाहता तो बना सकता था, लेकिन बनाया है। तो हमें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि तुम इस चीज की तमन्ना ना करो जिससे अल्लाह ने तुम पर एक दूसरे को फजीलत दिया, यानी दूसरों की चीजें देख के हसद में ना आ जाओ। ये अल्लाह के काम है, किसी को अल्लाह ने खूबसूरत बना दिया, किसी को अल्लाह ने गोरा रंग दे दिया, किसी को किसी की स्किन बहुत अच्छी बना दी, किसी को पतला बना दिया, किसी का बॉडी फ्रेम इतना पतला है कि वो जितना मर्जी खाए वो मोटा ही नहीं होता, किसी को अमीर घर में पैदा कर दिया, किसी को गरीब घर में पैदा कर दिया, किसी का रिश्ता अच्छी जगह कर दिया, किसी का रिश्ता नहीं निभा, ये किसने किया? अल्लाह ने। तो इसमें हसद ना करो। अगर किसी की नेमत को देखो तो क्या कहो, माशाल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, या अल्लाह इसको भी नसीब करना और मुझे भी ऐसी नेमत अता करना। मर्दों के लिए इनके आमाल से हिस्सा है और औरतों के लिए इनके आमाल से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास औरतें आती थी और पूछती थी कि मर्द जो है वो हमसे ज्यादा नेकियां कर जाते हैं, क्योंकि हम अपने मखसूस आयाम की वजह से और अपने घर में रहने की लिमिटेशन की वजह से और बहुत से काम है जो औरतें नहीं कर सकती, उन्हें मना है, तो वो तो नेकियों में आगे बढ़ जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, मर्दों के लिए इनके अमाल से हिस्सा है और औरतों के लिए इनके अमाल से हिस्सा है। जो जितनी नेकी करेगा अल्लाह बेहतरीन उसको अजर व सवाब देगा, और अगर कोई बुराई करेगा तो फिर उसको वैसा ही रिजल्ट मिलेगा। बस अल्लाह मिन फजलिही, और अल्लाह से इसका फजल मांगो। कभी भी अल्लाह से ये ना कहा करें कि अल्लाह ताला आप इंसाफ कर दें, या क़यामत के दिन अल्लाह इंसाफ करेगा, अस्तग़फिरुल्लाह, अगर अल्लाह ने इंसाफ किया सबसे घाटे में तो हम रहेंगे। अल्लाह से हमने क्या मांगना है, उसकी रहमत और उसका फजल। इन्नल्लाहा काना बिकुल्लि शैइन अलीमा, बेशक अल्लाह हर शय को जानने वाला है। और माँ बाप और रिश्तेदार जो कुछ माल छोड़े हमसे सबके लिए उन माल में मुस्तहिक बना दिए हैं। यहाँ पे विरासत का फिर से हुक्म दिया गया है कि जो विरासत के अहकाम जो हमने पहले पढ़े हैं उसके लिहाज से विरासत तकसीम होगी। क्या एक मुसलमान अपनी मर्जी से किसी भी रिश्ते को आग कर सकता है? नहीं। ये बहुत क्लियर कर लें, जो अल्लाह ने काम दिए हमने उसके मुताबिक डिस्ट्रीब्यूशन करनी ही करनी है, चाहे हमें अच्छा लगे या बुरा लगे, चाहे हमारा करीबी रिश्ता ही हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हो, लेकिन हमने प्रायोरिटी में क्या रखना है, अपना अपने दिल का बोझ नफरत या अल्लाह का हुक्म? ये बहुत मुश्किल काम है, लेकिन हमने करना है अल्लाह सुभान व तआला के लिए। और माँ बाप और रिश्तेदार जो कुछ माल छोड़े हमसे सबके लिए उस माल में मुस्तहिक बना दिए गए हैं, यानी अल्लाह ने मुस्तहिक बनाया है, और जिनसे तुम्हारा मौईदा हो चुका है इन्हें इनका हिस्सा दो। यानी जिंदगी में अगर तुमने किसी से कहा है, तुम जिंदा हो, तुमने कहा मैं तुम्हें कुछ दूंगा, तो तुम दे सकते हो। दूसरी यहाँ पे तफसीरी आती है कि इस्लाम आने से पहले मुंह बोले बेटे होते थे, उनको दे दिया जाता था, लेकिन इस्लाम आने के बाद कहा गया है कि मुंह बोले बेटे मुंह बोले भाई का कोई विरासत में हिस्सा नहीं दिया गया, लेकिन अगर तुम जिंदा हो अपनी जिंदगी में तुम कुछ देना चाहते हो तो तुम दे सकते हो, लेकिन विरासत के अहकाम से उनको कुछ नहीं मिलेगा। बेशक अल्लाह हर शय पर गवाह है। अब जो अगली आयत आ रही है, ये फेमिनिज्म के मारे हुए लोग उठाते हैं और औरत मार्च में बड़ा बड़ा करके इसका प्रोपेगेंडा बनाते हैं, और मैं चाहूंगी अल्लाह की तौफीक से, आज पता है मैं क्या चाह रही थी, कि मेरे पास सारी यंग लौट आ जाए, मेरे पास वो जहन आ जाए जो इस सिचुएशन से गुजर रहे हैं और जिन्होंने आगे जिंदगी में इन चीजों को अपनाना है। और मैं कहती हूँ अल्लाह अकबर कबीरा, मेरे सामने कितने प्यारे प्यारे चेहरे अल्लाह लेके आके। तो इस आयत को बेटे बहुत जरूरी समझना, क्योंकि मुझे बहुत लेटर इन लाइफ ही आयत समझ आई जिसकी वजह से मेरी जिंदगी बहुत डिस्टर्ब हुई। आप ही अगर आयत अभी से समझ लोगे ना तो आपको ये नहीं लगेगा कि मुझ पे जुल्म हो रहा है बीइंग औरत, या कोई मेरे साथ बहुत कोई नाइंसाफी हो रही है, क्योंकि ये कानून किसके बनाए हुए हैं? अल्लाह का।
الرجال قوامون على النساء, मर्द औरतों पर निगहबान है इस वजह से कि अल्लाह ने इनमें एक को दूसरे पर फजीलत दी और इस वजह से कि मर्द औरतों पर अपना माल खर्च करते हैं। मर्द औरतों पे क्या है? कवाम। आज हम कहते हैं औरत और मर्द बराबर है। ये किसने सिखाया? वेस्ट ने, उन लोगों ने जो इस्लाम की तालीमात नहीं देते थे। औरत और मर्द बराबर नहीं है। कितने से फर्क से? इतने से, 0.51% के फर्क से। ये किसने किया है? ये अल्लाह ने किया है। क्यों? अगर एक जगह है, एक फैक्ट्री है, उसके दो मालिक हैं, एक मालिक कहेगा कि इस तरीके से काम करो, दूसरा कहेगा इस तरीके से काम करो, वो फैक्ट्री वर्क करेगी? नहीं। एक मालिक है और एक मैनेजर है, तो मालिक जो है मैनेजर को कहेगा कि इस तरीके से काम कर लो, मैनेजर उसको सलाह दे सकता है? मैनेजर कौन है? बीवी। बीवी सलाह दे सकती है कि ऐसे कर ले? मालिक देखेगा, अगर उसे सही लगेगा तो कहेगा ठीक है, कभी मान जाएगा, कभी कहेगा नहीं ठीक है मेरी बात मानी जाए, तो फिर क्या होगी? मैनेजर उसको फॉलो करेगी, फिर वो फैक्ट्री वर्क करेगी। इस्लाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पता है क्या है? एक घर। एक घर का यूनिट इतना इंपॉर्टेंट है, और हमें जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी दी गई है अपने घरों को पीसफुल बनाने की, अपने घरों को जन्नत का एक नमूना बनाने की, और वो कब होगा? जब हम इस रूल को मानेंगे। लेकिन अगर मैंने कहा नहीं, मेन एंड वुमेन आर इक्वल, शोहर ने कुछ कहा, बीवी ने नहीं माना, बीवी ने कुछ कहा, शोहर ने नहीं माना, हो गया क्लैश। बीच में कौन पिस गया? बच्चे। अगर बच्चे नहीं है तो वो, और वो गुदूरतें इतनी बढ़ती रही, नफरत में कन्वर्ट हो गई, आखिर में तलाक, ब्रेक हो गया हूं। अल्लाह ताला ने हम पे रहम किया है। हम कहते हैं ना, नाकिसुल अकल इंसानों पे रहम किया है। क्यों? ये बता के कि मर्द तुम्हारे कवाम है, इस बात को एक्सेप्ट कर लो। मर्द औरतों पर निगहबान है इस वजह से कि अल्लाह ने इनको एक दूसरे पर फजीलत दी है। अब कवाम बनने का शौक बहुत है मर्दों को। अब मर्द मेरी बात सुन ले, अगर कोई सुन रहा है, या अपने बच्चों को समझाए, जब आप कवाम बन जाते हैं, क्यों? कि अल्लाह ने आपको फजीलत दी है। कैसे? एक फिजिकली तौर पे मर्द ज्यादा ताकतवर होते हैं, ज्यादा ताकतवर, आपको दुनिया के नशीबो फराज से प्रोटेक्ट कर लेगा, वो एक किला बन जाएगा जिसमें आप हिफाजत में आ जाएंगे। दूसरा क्या है कि वो अपना माल औरतों पर खर्च करते हैं। आजकल के मर्दों ने हाथों में चूड़ियां पहन ली, औरतों को जाके बाहर स्टैंडों पे खड़ा कर दिया कि जाओ तुम कमा के लाओ, तो वो कैसे कह रहे हैं? वो कैसे जता सकता है इस बात को? ठीक है, औरत सबमिट कर जाएगी, औरत जो है आपकी बात मान लेगी, लेकिन जो अल्लाह ने जिम्मेदारी दी है वो तो पूरी करनी पड़ेगी। एक महफूज किला तो फराहम करना पड़ेगा और उस पर माल खर्च करना पड़ेगा। औरतों से क्या रिक्वेस्ट है मेरी, कि जितना वो कमा रहा है हलाल तरीके से उसको एक्सेप्ट करें, अपने आप को उसी रेंज में रख के उसी चीज को फॉलो करें, एक्स्ट्रा डिमांड ना करें। क्योंकि अगर आपकी डिमांड्स की वजह से आपके मर्द ने हराम कमाया तो यू विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। लेकिन मर्द का वाम कब बनता है? जब वो हिफाजत प्रोवाइड करता है और वो क्या करता है? माल अपना खर्च करता है। फसौलिहातु, अब बताया जा रहा है कि मोहसिनात कैसी होती हैं, मोमिन औरतें कैसी होती हैं, कुरान की मतलूब मोमिना औरतें कैसी होती हैं। फसौलिहातु कौनितातुन, तो नेक औरतें शोहर की अतात करने वाली, पढ़ पढ़ जवाब देने वाली नहीं, आगे से बहस करने वाली नहीं, अपने आप को ज्यादा बड़ा प्रूफ करने वाली नहीं। फसौलिहातु कौनितातुन, तो नेक औरतें शोहर की अतात करने वाली, हाफिजातुन लिलगैबी, और इनकी अदम मौजूदगी में, बिमा हाफिजल्लाहु, और इनकी अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत और तौफीक से हिफाजत करने वाली। कौन सी होती है नेक औरतें? तीन सिफात बताएगी जो के मोहसिनात कौन होती हैं, जो गैब में हिफाजत करती हैं। किस चीज की? अपने शोहर के माल की, अपने शोहर के राजों की। पीछे हमने पढ़ा है मर्द और औरत एक दूसरे का क्या है? जो मर्द अपनी औरत के राज बाहर बता दे वो गुनाह कर रहा है, वो गलत कर रहा है। कोई औरत अपने मर्द के राज बता दे तो वो भी मोहसिन नहीं रहेगी। तो अच्छी औरत कौन सी होती है? जो माँ अपने शोहर के माल की, उसके राजों की और उसकी इज्जत की हिफाजत करती है जब वो नहीं होता। सेम अप्लाइज फॉर मर्द एज वेल। अच्छा मर्द कौन होता है? जो औरत की हिफाजत करता है, उसके राजों की हिफाजत करता है और उसकी इज्जत की हिफाजत करता है। तो हमें सिफात बताएगी, फसौलिहातु कानितातुन हाफिजातुन लिलगैबी बिमा हाफिजल्लाह।
तो नेक औरतें शोहर की अताअत करने वाली और उनकी अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत और तौफीक से हिफाजत करने वाली होती हैं। और फिर आगे क्या बताया, और जिन औरतों की नाफरमानी का तुम्हें अंदेशा हो, यानी जो औरतें जो हैं जो कि नाफरमान हो जाएं, उनकी इस्लाह का तरीका आगे बताया जा रहा है, जो बात नहीं मान रही, जो हत्थे से उखड़ गई हैं, और जिन औरतों की नाफरमानी का तुम्हें अंदेशा हो तो इन्हें समझाओ, और ना समझने की, पहला काम क्या करना है उनको, उन्हें समझाना है, और फिर ना समझने की सूरत में इनसे अपना बिस्तर अलग कर लो, और फिर ना समझें तो इन्हें मारो। सबसे पहला काम क्या करना है, समझाना है, ठीक है। अगर नहीं समझ रही फिर उसके साथ नहीं रहना, हम बिस्तरी नहीं करनी, अपना बिस्तर उससे अलहदा कर लो, और ये एक औरत के लिए बहुत बड़ी सजा है अगर वो समझे। और तीसरा काम क्या करना है, उसे मारो। अब क्या उसको इतना मारो उसकी हड्डी पसली तोड़ दो, नहीं, इस मार से मुराद हाथ या मसवाक जैसी चीज से चेहरे और नाजुक अज़ा के अलावा दीगर बदन पर एक दो जरबे लगाना है, यानी हल्का सा मारना है। इसको भी एक बना के तावील मर्दों ने क्या किया कि औरतों को पीटना ही शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐसे मारो कि निशान ना पड़े, और फेस पे मत मारो और हल्का मारो। और वो मार क्यों है, सिर्फ इसलिए कि ताकि वो समझ जाए। लेकिन क्या जोर से मारना अलाउड है, नहीं। इस मार से मुराद हाथ या मसवाक जैसी चीज से चेहरे और नाजुक अज़ा के अलावा दीगर बदन पर एक या दो जरबे लगाना है, वो मार मुराद नहीं जो मारे हाँ जाहिलों की तरह राइज कर दी गई है। फिर अगर वो तुम्हारी अतात कर लें, फिर अगर वो ठीक हो जाएं और अतात कर लें, अब इन पर ज्यादती करने का रास्ता ना तलाश करो, यानी अब वो ठीक हुई हैं तो उन्हें तंग मत करो, उनको तकलीफ ना पहुंचाओ, बेशक अल्लाह बहुत बुलंद बहुत बड़ा है। और अगर तुमको मियाँ बीवी के झगड़े का खौफ हो, कई दफा ऐसा होता है कि इतने झगड़े हो जाते हैं कि कोई सूरत नहीं बन रही होती, पहला तरीका तो ये कि आपस में खुद ही आप उसको निपटा लें। लेकिन अगर लगे कि नहीं बात इतनी बढ़ गई कि नहीं सॉल्व हो रही, तो आगे बताया गया कि आपने क्या करना है। और अगर तुमको मियां बीवी के झगड़े का खौफ हो तो एक मुनसिफ मर्द के घर वालों की तरफ से भेजो और एक मुनसिफ औरत के घर वालों की तरफ से भेजो, ये दोनों अगर सुलह कराना चाहेंगे तो अल्लाह इनके दरमियान इत्तेफाक पैदा कर देगा, बेशक अल्लाह खूब जानने वाला खबरदार है। यानी बात अगर बहुत बिगड़ गई है तो एक बंदा समझदार बंदा औरत के घर वालों की तरफ से जाए, एक मर्द के घर वालों की तरफ से जाए और कोशिश करे कि सुलह हो जाए, और अगर सुलह हो जाए तो वेल एंड गुड, उनको फिर एक दूसरे के साथ भेज दो। अब बताया जा रहा है कि कुरान का मतलूब इंसान कैसा होता है, और चार मकामात ऐसे हैं जिसमें अल्लाह सुभानो ताला ने अपने हकूक के बाद वालिदैन की हकूक की बात की है। और अल्लाह की इबादत करो नंबर वन, और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और माँ बाप से अच्छा सलूक करो, और रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों और करीब के पड़ोसी और दूर के पड़ोसी और पास बैठने वाले साथी, यानी जैसे आप ऐसे बैठे हुए पास पास बैठे जो आपको थोड़ी देर के लिए मिलते हैं, और पास बैठने वाले साथी और मुसाफिर और अपने गुलामों लोंडियों के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह सुभान व तआला जो हमारे पास बैठे हुए ना लोग थोड़ी देर के लिए, जो हमें थोड़ी देर के लिए मिलते हैं, थोड़ी देर के लिए हमारे पड़ोसी बन जाते हैं, उनका भी हमें हक सिखा रहा है कि उनका अच्छा सलूक करो। तो जो हमारे घर में रहते हैं, जो हमारे साथ रहते हैं, क्या हम उनके साथ बुरा सलूक करेंगे, करो। बेशक अल्लाह ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो मुतकब्बिर फखर करने वाला हो। आजकल हम कहते हैं कि एक एटीट्यूड होना चाहिए, बंदे में कोई एटीट्यूड हो तो पता चलता है कोई बंदा है। तो अल्लाह ताला हमें क्या कह रहे हैं, और अगर देखा जाए हमें वेस्ट ने हर वो बात सिखा दी जो कि अल्लाह के हुक्म के खिलाफ थी। अल्लाह ताला कहते हैं मुख्तालन फखूरा, कि अल्लाह ताला मुतकब्बिर फखर करने वाले को पसंद नहीं करता, और हमें क्या बनाया जा रहा है, मुतकब्बिर और फखर करने वाला। अगर आगे अगली आयत में बुखल की मुजम्मत की गई है और काफिरों के लिए वईद सुनाई गई है, वो लोग जो खुद बुखल करते हैं, यानी खुद अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते और दीगर लोगों को बुखल का कहते हैं, यानी क्या कहते हैं, ओ बेवकूफ हो गए हो कि तुम ऐसे सारे पैसे तुम जाया करते रहते हो, कभी इसको चंदा दे रहे हो, कभी इसकी तुम मदद कर रहे हो, अपने बच्चों के लिए कुछ जोड़ के रखो। वो लोग जो खुद बुखल करते हैं और दीगर लोगों को बुखल का कहते हैं, और अल्लाह ने जो इन्हें अपने फजल से दिया है इसे छुपाते हैं, इनके लिए पोशीदा वईद है, और काफिरों के लिए हमने जिल्लत का अजाब तैयार किया है।
और जो लोग अपने माल लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं यानी रियाकारी करते हैं, खर्च करने का सिर्फ एक उनका इंसेंटिव है कि हम लोगों के आगे बड़े इज्जतदार बन जाएं, लोग कहें वाह वाह अल्लाह की राह में बड़ा खर्च करता है, और वो लोग जो अपने माल लोगों के दिखावे के लिए खर्च करते हैं और ना अल्लाह पर ईमान लाते हैं और ना ही आखिरत के दिन पर, तो इनके लिए शदीद वईद है, और जिसका साथी शैतान बन जाए तो कितना बुरा साथी है, फसा आकरीनन तो कितना बुरा साथी है। और आज क्या हमने साथी बनाया हुआ शैतान को, और आज से हमने क्या करना है, कोशिश करनी है हर इंसान से, हर वो इंसान, हर वो चीज, क्योंकि इंसान को खुद पता होता है कि क्या चीज मुझे अल्लाह से दूर कर रही है, हर इंसान हर वो चीज जो मुझे अल्लाह की राह से दूर कर रही है उससे मैंने अपने आप को खुद दूर कर देना है। और अगर वो अल्लाह और कयामत पर ईमान लाते और अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से इसकी राह में खर्च करते तो इनका क्या नुकसान था, और अल्लाह इन्हें जानता है। बेशक अल्लाह एक जर्रा बराबर जुल्म नहीं फरमाता, अल्लाह हम पे जुल्म नहीं करता, इंसान खुद अपने आप पे जुल्म करता है। और अगर कोई नेकी हो तो वो इसे कई गुना बढ़ा देता है, अगर इंसान कोई नेकी करता है तो इसे कई गुना बढ़ा देता है और अपने पास से बहुत बड़ा सवाब देता है, यानी उतना सवाब नहीं देता जितना वो डिजर्व करता है बल्कि बहुत बड़ा सवाब देता है। तो कैसा हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब तुम्हें इन सब पर गवाह और निगेबान बनाया जाएगा। तो कैसा हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें इन सब पर गवाह और निगेबान बनाकर लाएंगे। एक मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला इब्ने मसूद से कहा कि मुझे कुरान सुनाओ। उन्होंने कहा हजूर मैं आपको सुनाऊं, आप पर तो नाजिल हुआ है। फरमाया हाँ मगर मुझे किसी दूसरे से सुनकर कुछ और लुत्फ हासिल होता है। सूरह निसा उन्होंने पढ़नी शुरू की और जब इस आयत पर पहुंचे तो हजूरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हसबुक, बस करो बस करो बस करो। जब हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने चेहरा उठा के ऊपर देखा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू की लड़ियां चल रही थी। अपनी कौम के खिलाफ मुझे गवाही देना पड़ेगी। क्यों? क्योंकि उनको उनकी उम्मत पे गवाह बना के लाया जाएगा कि अब तुम गवाही दो कि क्या जो तालीमात तुमने पहुंचाई थी इन लोगों ने पूरी की। अदालत खुदाबंदी का प्रोसिक्यूशन विटनेस कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो के कहेंगे कि हमने तो पहुंचा दिया था, नाउ दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट दे डिड, और उन्होंने ये आगे बात नहीं पहुंचाई और उन्होंने अमल नहीं किया। आज हम भी बैठे हुए हैं, 90% लोग जो है ना वो शफात की मीठी मीठी गोलियों में बैठे हुए हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शफात कर देंगे, लेकिन जब हम अमल नहीं करेंगे तो ये तो अल्लाह ताला ने कह दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोसिक्यूशन विटनेस जो आजकल का टर्म यूज होती है बना के लाया जाएगा कि गवाही दो कि तुम्हारी उम्मत ने क्या किया था। तो हमने कैसा बनना है कि हमारी गवाहियां ऐसी हों कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम शर्मिंदा ना हों। इस दिन कुफार और रसूल की नाफरमानी करने वाले तमन्ना करेंगे कि काश इन्हें मिट्टी में दबाकर जमीन बराबर कर दी जाए और वो कोई बात अल्लाह से छुपा ना सकेंगे। अल्लाह अकबर, कितनी दिल को दहलाने वाली आयत है कि हम शफात के मुंतजर हैं। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 90% लोग तो जानते ही नहीं, उनकी जिंदगी को तो कभी पढ़ा ही नहीं, उसे फैज तो हासिल हुआ ही नहीं, और हम कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शिफात कर देंगे। और फिर जब आपको बुलाया जाएगा और कहा जाएगा ये वही तालीमात हैं जो तुमने अपनी उम्मत को दी थी, तो वो कहेंगे नहीं, और फिर हमारी पकड़ कहाँ से होगी? सब अपने अपने गिरोबानों में झांक लें। आगे जो आयत आ रही है ये शराब की हुर्मत की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुक़रा हत्ता तअलमु मा तक़ूलूना। ए ईमान वालों, नशे की हालत में नमाज के पास ना जाओ जब तक समझने ना लगो वो बात जो तुम कहो, और ना नापाकी की हालत में नमाज के करीब जाओ हत्ता कि तुम गुसल कर लो सिवाय इसके कि तुम हालत सफर में हो। यहाँ क्या बताया जा रहा है कि दो हालतों में नमाज के करीब नहीं जाना है, एक जब नशे में हो
जब तुम्हें समझ नहीं आ रही कि तुम क्या कह रहे हो, और दूसरा क्या, जब तुम पाक ना हो। कुछ ऐसा वाकया हुआ कि किसी ने नशे में नमाज पढ़ाई और सूरह काफिरून में कह दिया आबुदूना मा ताबुदून, यानी मैं भी उन्हीं की इबादत करता हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो। ये क्या हो गया? शिर्क हो गया कि मैं भी उन्हीं बुतों की इबादत करता हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो। तो तब ये आयत नाजिल हुई कि तुम नशे की हालत में नमाज के करीब ना जाओ। आगे जो है तयम्मुम की आयत आ रही है, हत्ता कि तुम गुसल कर लो सिवाय इसके कि तुम हालत सफर में हो। अब सूरतें बताई जा रही हैं कि कब कब तुम जा सकते हो और कब तक तुम तयम्मुम कर सकते हो। हालत सफर में हो तो तयम्मुम कर लो, और अगर तुम बीमार हो या सफर में हो या तुम में से कोई कजाए हाजत से आया हो या तुमने औरतों से हम बिस्तरी की हो और पानी ना पाओ तो पाक मिट्टी से तयम्मुम करो, तो अपने मुंह और हाथों का मसा कर लिया करो, बेशक अल्लाह माफ करने वाला बख्शने वाला है। आगे यहूद की खयानतों की बारे में बात की गई है। क्या तुमने इन लोगों को ना देखा जिन्हें किताब से एक हिस्सा मिला कि वो गुमराही खरीदते हैं और चाहते हैं कि तुम भी रास्ते से भटक जाओ, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है और हिफाजत के लिए अल्लाह ही काफी है और अल्लाह ही काफी मददगार है। यहूदियों में से कुछ वो हैं जो कलिमात को इसकी जगह से बदल देते हैं और कहते हैं पीछे हमने यहूदियों की बहुत से कलिमात पढ़े, जैसे समेना वाताना की जगह वो कहते थे समेना वासीना, हमने सुना लेकिन हमने नहीं माना। कहना क्या था, हमने सुना और मान लिया। फिर जब कहते थे रायना कि हमें समझ नहीं आए हमारी उजर कबूल करें, तो वो कहते थे राइना, उसको बदल देते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईजा पहुंचाते थे। इन तमाम अल्फाज को अल्लाह ने इस आयत में कंबाइन किया है, तो आप उनको अंडरलाइन भी कर सकते हैं। यहूदियों में से कुछ वो हैं जो कलिमात को इसकी जगह से बदल देते हैं और कहते हैं समेना व असवीना, हमने सुना और माना नहीं, आप सुने आपको ना सुनाया जाए, यानी आप जो सुनेंगे आपको नहीं सुनाया जाएगा, यानी हम आपकी सुन ही नहीं रहे। और रायना कहें जबाने मड़ोर कर और दीन में ताने के लिए, यानी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताना देने के लिए जबाने मड़ोर कर लफ्ज चेंज कर दिया देते। और अगर वो कहते, और वो क्या कहते, समेना वो आताना, हमने सुना और माना, और हुजूर हमारी बातें सुने और हम पर नजर फरमाए, तो ये इनके लिए और बेहतर और ज्यादा दुरुस्त होता, लेकिन इन पर तो अल्लाह ने इनके कुफर की वजह से लानत कर दी, तो वो बहुत थोड़ा यकीन रखते थे। आज अगर देखा जाए तो हमने भी तो चीजों को बदल नहीं दिया, अपने मर्जी के हमने असूल बना लिए, अपनी मर्जी के हमने चीजों को एडजस्ट कर लिया अपने लिहाज से, तो हमने यहूदियों जैसा नहीं बनना, बल्कि हमने अल्लाह के हर हुक्म पे क्या कहना है, समेना व आताना, हमने सुना और माना, और कैसे माना, जैसे अल्लाह ने हमारे लिए नाजिल किया है या अय्युहल्लज़ीना उतुल किताबा आमिनू बिमा नज़ल्ना मुसद्दिकल लिमा मअकुम, ए किताब वालों, जो हमने तुम्हारे पास मौजूद किताब की तस्दीक करने वाला कुरान उतारा है उस पर ईमान ले आओ, इससे पहले कि हम चेहरे बिगाड़ दें, अल्लाह अकबर, फिर इन्हें इनकी पीठ की सूरत फेर दें, या इस पर भी ऐसे ही लानत करें जैसे हफ्ते वालों पर लानत की थी, और अल्लाह का हुक्म होकर ही रहता है। अल्लाह ताला क्या कह रहे कि ईमान ले आओ, इससे पहले क्या हो कि तुम्हारे चेहरे बिगाड़ दिए जाएं, कैसे, सब्त वालों की तरह जिन्हें बंदर बना दिया गया था। हमारे लिए एक बहुत बड़ी वार्निंग है, बेशक अल्लाह इस बात को नहीं बख्शता कि इसके साथ किसी को शरीक किया जाए। ये आयत हमें बताती है कि शिर्क कबायर गुनाह में से है, और इससे नीचे जो कुछ है जिसे चाहता है माफ कर देता है, और इससे नीचे जो भी कुछ है अल्लाह जिसे चाहता है माफ कर देता है। नोबडी कैन फोर्स अल्लाह, Nobody can tell Allah, अल्लाह जिसे चाहता है माफ फरमा देता है, और जिसने अल्लाह का शरीक ठहराया तो बेशक इसने बड़े गुनाह का बोहतान बांधा। आगे जो है जो आयत है ये बताती है कि यहूदी ये समझते थे कि वी आर द चोजन पीपल, और आज उम्मत मुस्लिमा को अगर देखा जाए तो वो भी ये समझती है कि वी आर द चोजन पीपल, हम तो ऐसे ही माफ कर दिए जाएंगे। तो उनकी खुशनुदियों के बारे में बताया गया है, क्या तुमने इन लोगों को नहीं देखा जो खुद अपनी पाकीजगी बयान करते हैं, बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है पाकीजा बनाता है, और इन पर खजूर के अंदर की झिल्ली के बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। फतीलन होता है गुटली के साथ लगा हुआ छोटा सा धागा, बहुत बारीक वाइट कलर का धागा होता है अगर आप खजूर खाएं, तो अल्लाह कह रहा है कि मैं उतना जुल्म भी किसी के साथ नहीं करता। देखो ये अल्लाह पर कैसे झूठ बांध रहे हैं, और खुले गुनाह के लिए यही झूठ काफी है। क्या तुमने इन लोगों को ना देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा मिला
और वो बुत और शैतान पर ईमान लाते हैं और काफिरों को कहते हैं कि ये मुशरिक मुसलमानों से ज्यादा हिदायत याफ्ता है। अल्लाह अकबर कबीरा। और यही वो स्टेटमेंट है जो आजकल मुसलमान भी काफिरों को देख के कह रहे हैं। और पिछले पारे में हमने पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं कि उनका मशहूर होना, उनको जमीन में ऐश करते हुए फिरते हुए देखना तुम्हें गुमराही में मुब्तिला ना करे। अल्लाह उन्हें एक खास मुद्दत तक ढील दे रहा है। यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की, अस्तग़फिरुल्लाह, और जिन पर अल्लाह लानत कर दे तो हरगिज तुम इसके लिए कोई मददगार ना पाओगे। क्या इनके लिए सल्तनत का कुछ हिस्सा है? ऐसा हो तो ये लोगों को तिल बराबर भी कोई शेयर ना दे, बल्कि ये लोगों से इस चीज पर हसद करते हैं जो अल्लाह ने इन्हें अपने फजल से अता फरमाई है। बस बेशक हमने इब्राहिम की औलाद को किताब और हिकमत अता फरमाई और इन्हें बड़ी फजीलत और उन्हें बहुत बड़ी सल्तनत दी। फिर इनमें से कोई तो इस पर ईमान ले आया और किसी ने इससे मुंह फेरा और अजाब के लिए जहन्नुम काफी है। बेशक वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया, अनकरीब हम इनको आग में डाल देंगे जब कभी इनकी खालें खूब जल जाएंगी। अल्लाहुम अला तजल्ला मिनहुम। जब कभी इनकी खालें खूब जल जाएंगी तो हम इनकी खालों को दूसरी खालों से बदल देंगे कि अजाब का मजा चख ले। बेशक अल्लाह जबरदस्त है, हिकमत वाला है। आज साइंस ने प्रूफ कर दिया कि जो खाल होती है ना, इसी में आपको जलन होती है और इसी में सारी सेंसिटिविटी महसूस होती है। जब ये खाल जल जाती है ना, उसके बाद जो बोन्स है और आगे जो है उधर आपको कुछ फील नहीं होता। अल्लाह ताला ने कैसा सख्त अजाब दिया कि इनकी खालें जब जल जाएंगी तो हम एक इनको नई खाल पहनाएंगे और फिर से इनको जलाएंगे। आज जो हम इतने प्राउडली, इतने फखर से अल्लाह के अहकामात के सामने खड़े हो गए हैं, क्या हम ये जलन बर्दाश्त कर सकेंगे? एक दफा भी कोई जला हो ना, ये जलन, उसकी जलन आपको कंटिन्यूसली फील होती है, और एक हिस्सा जला हो तो आपको पूरे जिस्म में, और सोचिए खुदा ना खासा पूरा जिस्म जल जाए और फिर दोबारा खाल पहनाई जाए, और फिर हम कैसे इतने स्ट्रॉन्ग हो गए कि हम ऐसे खड़े हो जाते कि ठीक है जो होगा देखा जाएगा, हम नहीं फेस कर पाएंगे। और आगे जैसे अल्लाह ताला, हमेशा अल्लाह की सुन्नत है कि जब जहन्नमियों की बात होती है साथ ही जन्नत वाले लोगों की बात होती है, ईमान वालों की बात होती है, अल्लाह ताला कहते हैं और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, वो लोग जो किसी खास तबके से बिलोंग करते हैं, वो लोग जो किसी खास कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, नहीं। अल्लाह ताला ने कितना जबरदस्त क्राइटेरिया बता दिया, अमीर हो या गरीब हो, गोरे हो या काले हो, मोटे हो या पतले हो, किसी खास हसनब से ताल्लुक रखते हो या तुम किसी गुलाम की नस्ल से आ रहे हो। कौन कामयाब होगा? जो ईमान लाएगा और अमले सौलेह करेगा। और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, अनकरीब हम उन्हें उन बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें जारी हैं, वो इनमें हमेशा रहेंगे। इनके लिए हाँ वहाँ पाकीज़ा बीवियाँ हैं और हम इन्हें वहाँ दाखिल करेंगे जहाँ साया ही साया होगा। अगर हम रहमत चाहते हैं, हमने सिर्फ एक काम करना है, हमने ईमान को पक्का रखना है और कोशिश करते जाना है। अल्लाह के हाँ ये नहीं होगा कि फुल नंबर लिए कि नहीं, अल्लाह ताला देखेगा किसने कितनी कोशिश की है। बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि इमानतें जिनकी हैं इनके सुपुर्द करो, और ये कि जब तुम लोगों में फैसला करो तो इंसाफ के साथ फैसला करो। बेशक अल्लाह तुम्हें क्या ही खूब नसीहत फरमाता है, बेशक अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल। ए ईमान वालों, अल्लाह की अतात करो और रसूल की अतात करो, और इनकी जो तुम में से हुकूमत वाले हों। बहुत इंपॉर्टेंट नुक्ता है जो कि आजकल समझने की बहुत जरूरत है, जरा इस आयत को गौर से लिखें। या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ए ईमान वालों, यहां तक समझ आ गई सबको? ठीक, आगे क्या है? अतीउल्लाह, अल्लाह की अतात करो। नंबर वन, सबसे पहले अतात किसी करनी है? अल्लाह की। व अतीउर रसूला, और किसकी अतात करो? रसूल की। आगे जो तीसरी बात की है, इसमें ये तो नहीं लिखा हुआ व अतीउ उलिल अम्र, और इनकी जो तुम में से हुकूमत वाले हों। यानी अगर हुकूमत वाला ऐसा है जो अल्लाह और उसकी रसूल की अतात कर रहा है तो तुम उसकी पैरवी करोगे। अल्लाह की अतात इज अ मस्ट, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात इज अ मस्ट। लेकिन जो अमीर है या जो लीडर है, अगर वो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुताबिक चल रहे
तो उसकी आप अतात करेंगे। लेकिन अगर वो कोई भी ऐसा डिसीजन या कोई भी ऐसा रूल बनाता है जो अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ है, आप उसकी अतात करेंगे नहीं। और ये आयत हमें इतना इम्पोर्टेंट लेसन दे रही है। फिर अगर किसी बात में तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाए, तो अगर अल्लाह और आखिरत के दिन पर तुम्हारा ईमान रखते हो, तो इस बात को अल्लाह और रसूल की बारगाह में पेश करो, ये बेहतर है और इसका अंजाम सबसे अच्छा है। क्या तुमने इन लोगों को नहीं देखा जिनका दावा यह है कि वो उस पर ईमान ले आए जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया और जो तुमसे पहले नाजिल किया गया? वो चाहते हैं कि फैसले शैतान के पास ले जाएं, हालांकि इन्हें तो ये हुक्म दिया गया था कि इसे बिल्कुल ना माने। शैतान ये चाहता है कि इन्हें दूर गुमराही में भटका दे। जो अल्लाह और रसूल की पाबंदी करेगा वो ताहूत की पाबंदी नहीं करेगा। ताहूत क्या है? हर वो अमल जो आपको अल्लाह के अहकामात से दूर कर दे। हर वो अमल, इसमें आप खुद सोचेंगे कि वो अमल क्या है जो हमें अल्लाह की अताअत से दूर करते हैं और शैतान के करीब करते हैं। और जब इनसे कहा जाए कि अल्लाह की उतारी हुई किताब और रसूल की तरफ आओ, तो तुम देखोगे मुनाफिक तुमसे मुंह मोड़कर फिर जाते हैं, तो कैसी हालत होगी इन पर? इनके अपने अमाल की वजह से कोई मुसीबत आ पड़े, फिर ए हबीब कस्में खाते हुए तुम्हारे हुजूर हाजिर होते हैं कि हमारा मकसद तो सिर्फ भलाई और इत्तेफाक करना था। मुनाफिकत तीन चीजों की बिना पे आएगी। एक ही के इंसान जो है वो इंसान की अताअत नहीं करना चाहता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बशर थे, ठीक है, और एक हमारे लिए पूरी इंस्टीट्यूशन थे। जब वो आए तो लोगों ने कहा कि हम इनकी अताअत करें जो हमारे बीच में से एक इंसान ही है, तो उनमें क्या आ गई? मुनाफिकत। दूसरा, मुनाफिक क्या करता है? अल्लाह की राह में किताल नहीं करता, जंग नहीं करता। हम पीछे देख चुके हैं गजवाए ओहद में जो मुनाफिक थे, अब्दुल्ला बिन उबई उनका जो सबसे बड़ा मुनाफिक था, रईसुल मुनाफिकीन भी कहा गया है, उसके पीछे क्या हुआ? जो मुनाफिक थे सब चले गए। तो मुनाफिक को एक और चीज जो बहुत महाल रखती है वो अल्लाह की राह में जंग करना। और तीसरा, हिजरत। मुनाफिक जो है वो हिजरत नहीं करना चाहता, वो अपना कम्फर्ट लेवल नहीं छोड़ना चाहता। आप देखिए और खुद से पूछिए, कोई सवाल का जवाब ना दे, अपने आप को खुद एनालाइज करें। नंबर वन, क्या मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करती हूँ? नंबर टू, क्या मैं अल्लाह की राह में अगर मुझे किताल करना पड़े और अल्लाह की राह में निकलना पड़े, क्या मैं निकल जाऊंगी? यस नो, मैं खुद ही अपने आप को आंसर देते जाएं। और तीसरा, क्या मैं अल्लाह की राह में हिजरत कर जाऊंगी? आज जब मुझे गुनाहों से हिजरत करने का अल्लाह कह रहा है और मुझे वो ही बहुत मुश्किल लग रहा है, मुझे सर पे दुपट्टा करना इतना मुश्किल लग रहा है, मुझे गैर महरमों से डिस्टेंस कायम करना इतना मुश्किल लग रहा है, मुझे अपने शहवात को कंट्रोल करना इतना मुश्किल लग रहा है, तो क्या मैं हिजरत कर जाऊंगी? और अगर इनमें से किसी चीज का जवाब भी नो है, तो खुदा ना खास्ता हम मुनाफिकत की कैटेगरी में खड़े हो गए हैं। और इनके दिलों तो कैसी हालत होगी जब इन पर इनके अमाल की वजह से कोई मुसीबत आ पड़े, फिर ए हबीब कस्में खाते हुए तुम्हारे हुजूर हाजिर होते हैं कि हमारा मकसद तो सिर्फ भलाई और इत्तेफाक था, और इनके दिलों की बात तो अल्लाह जानता है, बस तुम इनसे चश्म पोशी करते रहो और इन्हें समझाते रहो और इनके बारे में इनसे पुर असर कलाम करते रहो। कितना सब्र करना चाहिए उन लोगों को जो दीन की दावत दे रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा जा रहा है कि वो तो ऐसे करेंगे चश्म पोशी करते रहो या ना इग्नोर करते रहो और उन्हें समझाते रहो, इनके बारे में इनसे अच्छे तरीके से इनसे बात करते रहो। और हमने कोई रसूल ना भेजा मगर इसलिए कि अल्लाह के हुक्म से इसकी अतात की जाए। किसके हुक्म से रसूलों की अतात करनी है? अल्लाह के हुक्म से। और अगर जब वो अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे थे, तो ए हबीब तुम्हारी बारगाह में हाजिर हो जाते थे, फिर अल्लाह से माफी मांगते और रसूल भी इनकी मगफरत की दुआ फरमाते, तो जरूर अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाते। फला व रब्बिका, तो ए हबीब तुम्हारे रब की कसम, प्यार वाला अंदाज है, ए हबीब तुम्हारे रब की कसम, ये लोग मुसलमान ना होंगे जब तक अपने आपस के झगड़े में तुम्हें हाकिम ना बना ले। इसमें कोई चॉइस नहीं है हमारे लिए कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना माने, हर चीज की गाइडलाइन उनसे हम ना ले। तो हमें बताया जा रहा है, तो ए हबीब तुम्हारे रब की कसम, ये लोग मुसलमान ना होंगे जब तक अपने आपस के झगड़ों में तुम्हें हाकिम ना बना लें। और अगर हम पर
और अगर हम इन पर फर्ज कर देते कि अपने आप को कत्ल कर दो या अपने घर बार छोड़कर निकल जाओ, तो इनमें से थोड़े ही ऐसा करते, यानी इनका इतना थोड़ा ईमान था कि अगर हम फर्ज कर देते तो इनमें से बहुत कम लोग निकलते, और अगर वो हर वो काम कर लेते जिसकी इन्हें नसीहत की जाती है तो इनके लिए बहुत बेहतर और साबित कदमी का जरिया होता, और ऐसा होता तो हम जरूर इन्हें अपने पास से बहुत बड़ा सवाब देते और हम इन्हें जरूर सीधे रास्ते की हिदायत देते, और जो अल्लाह और रसूल की अतात करे तो वो इन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने फजल किया, यानी अंबिया और सिद्दीकीन और शोहदा और सालेहीन, और ये कितने अच्छे साथी हैं। हमने सबसे पहले सूरह फातिहा पढ़ी और उसमें हमने क्या पढ़ा था, सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों में उनका रास्ता दिखा जिन पे तूने इनाम किया था। ये उसी की तफसील आई है कि वो कौन लोग हैं जिनका रास्ता हमें रास्ता दिखा अन्नबीयीना वस्सिद्दीकीना वश्शोहदाई वस्सालिहीना, हमें अंबिया और सिद्दीकीन और शोहदा और सालेहीन का रास्ता दिखा और हमें इनके साथ शामिल कर दे, आमीन। ये अल्लाह का फजल है और अल्लाह जानने वाला काफी है। ए ईमान वालों, फिर अल्लाह ताला आपको बुला रहे हैं, ए ईमान वालों होशियारी से काम लो, फिर दुश्मन की तरफ थोड़े थोड़े होकर निकलो या इकट्ठे ही चलते जाओ, यानी दुश्मन के खिलाफ अगर निकलना है तो क्या करना है, थोड़े थोड़े करके निकलो या इकट्ठे निकलो, आपने समझदारी से काम लेना है। और तुम में से कुछ लोग ऐसे हैं जो जरूर देर लगाएंगे, फिर अगर तुम पर कोई मुसीबत आ पड़े तो देर लगाने वाले कहेंगे बेशक अल्लाह ने मुझ पर बड़ा एहसान किया कि मैं इनके साथ मौजूद ना था। मुनाफिकीन की खुदगर्जी, मफाद परस्ती और माल की हवस आपको नजर आएगी कि जो लोगों को कहा कि अल्लाह की राह में निकलो लेकिन सुस्ती की बिना पे नहीं निकले, फिर आगे जो लोग अल्लाह की राह में निकले उन्हें मुसीबत आ गई तो क्या कहेंगे आगे उनको कि ये मुझ पे अल्लाह का बड़ा एहसान है कि मैं इनमें मौजूद ना था। और यही रवैया हमने गजवाए ओहद में भी देखा था। और अगर तुम्हें अल्लाह की तरफ से फजल मिले और तो तकलीफ पहुंचने वाली सूरत में तो गोया तुम्हारे और इनके दरमियान कोई दोस्ती ही ना थी, जबकि अब जरूर कहेंगे ए काश मैं भी इनके साथ होता तो बड़ी कामयाबी हासिल कर लेता, यानी अगर तकलीफ पहुंचती है तुम्हें तो कहते हैं शुक्र है कि मैं इनके साथ नहीं था, और अगर कोई फजल पहुंचता है तो क्या कहते हैं कि काश मैं भी इनके साथ हो जाता। बस जो लोग दुनिया की जिंदगी को आखिरत के बदले में बेच देते हैं इन्हें चाहिए कि अल्लाह की राह में लड़े, और जो अल्लाह की राह में लड़े फिर शहीद कर दिया जाए या गालिब आ जाए तो उन करीब हम इसे बहुत बड़ा सवाब देंगे। अब अगली आयत में बात हो रही है उन मुसलमानों की जो कमजोर हैं, जो हिजरत करने के काबिल नहीं है, जो एक जगह पे स्टक हैं और जो खुद नहीं निकल सकते और जिन पे बहुत जुल्म हो रहे हैं। और जब मैं ये आयत पढ़ रही थी तो मुझे बार बार फिलिस्तीन के मुसलमानों का ख्याल आ रहा था कि उनका बच्चा बच्चा पुकार रहा है कि कहाँ हैं वो मुसलमान जिन्होंने हमारी मदद करनी थी, और वो मुसलमान आज सोया पड़ा है। और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह के रास्तों में ना लड़ो और कमजोर मर्दों और औरतों और बच्चों की खातिर ना लड़ो जो ये दुआ करते हैं कि हमारे रब हमें इसे शहर से निकाल दे जिसके बाशिंदे जालिम हैं, और हमारे लिए अपने पास से कोई हिमायती बना दे और हमारे लिए अपनी बारगाह में कोई मददगार बना दे। कल कयामत के दिन जो छोटे छोटे बच्चे शहीद हो रहे हैं, वो औरतें जो अपनी पूरी फैमिलीज खो चुकी हैं, वो लोग जो अपाहिज हो गए हैं जिनको मेडिकल फैसिलिटीज नहीं मिल रही, ऐसी बच्चियां दिखाई जा रही हैं। आपके बच्चे को जरा सा कट लगता है ना, बच्चा पूरा दिन रोता रहता है और आप उसको ब्रूफन देते रहते हैं। वो बच्चे जिनके हाथ कट गए, पांव कट गए, उनके पास मेडिकल एड नहीं है, वो बच्चे रो रहे हैं, चीख रहे हैं, जरा एक लम्हे के लिए तो दिल पे लेके देखें। जो माएं हैं आपके बच्चे को इतनी तकलीफ हो आप कुछ भी ना कर सकें, इससे बड़ा कितनी बढ़िया आजमाइश उनके लिए। और हम क्या कर रहे हैं, हम अभी भी यहाँ पे बैठ के पीएसएल की तैयारी कर रहे हैं या अपने ढोल धमाकों में ही लगे हुए हैं। इतने बेहिस हो गया आज का मुसलमान, और वो पुकार पुकार के दुआ कर रहे हैं, और बहुत सी वीडियोज आपको मिलेंगी जिसमें वो वाकई पुकार के दुआ करें या अल्लाह हम पे रहम फरमा, हमारी मदद के लिए भेज। अल्लाह करे कि जल्द कोई असल ईमान वाला मुसलमान जागे और उनकी मदद को पहुंच जाए, आमीन। ईमान वाले अल्लाह की राह में जहाद करते हैं, ईमान वाले अल्लाह की राह में क्या करते हैं,
जहाद करते हैं, जितनी माएं बैठी हैं, अगर आज जहाद के लिए कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए, क्या हम अपने बच्चों को भेजेंगी? ये खुद से सवाल करें और फिर अपने दिलों को मजबूत करें और बच्चों की ट्रेनिंग भी ऐसे करें, क्योंकि सबसे पहले अल्लाह और अल्लाह के अहकाम। ईमान वाले अल्लाह की राह में जहाद करते हैं और कुफार शैतान की राह में लड़ते हैं। तो तुम शैतान के दोस्तों से जहाद करो, बेशक शैतान का मकरो फरेब कमजोर है। यानी शैतान तुम्हें डराता है कि तुम्हें ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन अगर उसके खिलाफ तुम डट के खड़े हो जाओगे, तुम देखोगे कि कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये सिर्फ एक धोखा था, ये सिर्फ एक डर था। मुसलमान जो है वो डट जाए तो शैतान कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। बल्कि कुरान में भी एक मकाम ऐसा आता है कि अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं कि मेरे बंदे जो मेरे हैं उन पे शैतान का कोई बस नहीं चलता। तो हमने अल्लाह का क्या बनना है? बंदा बनना है। और शैतान के रास्तों की तरफ हम कैसे बुलाते हैं? खुद तो बेहयाई के काम आज हम करे ही जा रहे हैं, दूसरों को भी दावत देते हैं कि मैं तो ये गलत काम कर रहा हूं, तुम भी करो। और वो दावत कैसे दी जाती है? कभी जबान से और कभी स्टेटसेस पे लगा के, दूसरों के नफ्स को हिला के, दूसरों को हसद में मुब्तला करके, दूसरों को इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स में मुब्तला करके। कोई भी काम करने से पहले देखिए कि मैं किसकी दावत दे रही हूँ, अल्लाह की या शैतान की। क्या तुमने इन लोगों को ना देखा जिनसे कहा गया अपने हाथ रोके रखो और नमाज कायम करो? ये मक्के के अंदर हुक्म था। जो अहले मक्का थे वो कहते थे कि हमें इजाजत दी जाए कि हम काफिर कुरैश मक्का का मुकाबला करें, क्योंकि बहुत जुल्म हुआ है। अगर आप 13 इयर्स वो पढ़ें जो मक्का के शुरू के दिन थे, जो इस्लाम के शुरू के दिन थे, इतना ज्यादा जुल्म हुआ है कि आप पढ़ भी नहीं सकेंगे। तो कहते थे कि हम बुजदिल तो नहीं है, अगर हम चाहें तो लड़ सकते हैं, हमें इजाजत दें। लेकिन वो क्यों रुके रहे? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें रोके रखा, अल्लाह का हुक्म नहीं आया था। लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आ गया तो कहा खुल के किताल करो। क्या तुमने इन लोगों को ना देखा जिनसे कहा गया अपने हाथ रुके रखो और नमाज कायम रखो और जकात दो? फिर जब इन पर जहाद फर्ज किया गया तो इनमें से एक गिरोह लोगों से ऐसा डरने लगा जैसे अल्लाह से डरना होता है या इससे भी ज्यादा, और कहने लगे, ए हमारे परवरदिगार, तूने हम पर जहाद क्यों फर्ज कर दिया? थोड़ी सी मुद्दत तक हमें और मोहलत क्यों अता नहीं की? ए हबीब, तुम फरमा दो कि दुनिया का साजो सामान थोड़ा है। कुल मताउ दुनिया कलीलुन, दुनिया का साजो सामान बहुत थोड़ा है। वल आखिरातु खैरुल लिमन तका, और परहेजगारों के लिए आखिरत बेहतर है। परहेजगार दुनिया के पीछे पड़ा रहेगा। दुनिया की रियलिटी इतनी है कि आपको जो सबसे भी फेवरेट चीज है वो आप हासिल कर लें, उसकी आपको चाहत कितने अरसा रहेगी? बहुत हुआ कोई साल, एक दो साल, उसके बाद आप फेड अप हो जाएंगे। एक वो जोड़ा जिसको लेने के लिए आप तड़प रहे हैं, आप लड़े जा रहे हैं, वो लेंगे आप दो दफा पहने के, तीसरी दफा आपने उसको देखना भी नहीं है। दुनिया की मिसाल सिर्फ ऐसी ही है। ए हबीब, तुम फरमा दो दुनिया का साजो सामान थोड़ा सा है और परहेजगारों के लिए आखिरत बेहतर है, और तुम पर एक धमाके के बराबर और तुम पर एक धागे के बराबर भी जुल्म ना किया जाएगा। तुम जहां कहीं भी होगे मौत तुम्हें जरूर पकड़ लेगी, अगरचे तुम मजबूत किलों में हो। और इन मुनाफिकों को कोई भलाई पहुंचे तो वो कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, और अगर कोई बुराई पहुंचे तो कहते हैं ए मोहम्मद, ये आपकी वजह से आई है। अस्तग़फिरुल्लाह। भलाई पहुंचती थी तो कहते थे अल्लाह की तरफ से, और जो मुश्किलें आती थी तो कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है। ए हबीब, तुम फरमाओ सब अल्लाह की तरफ से है, तो इन लोगों को क्या हुआ है कि किसी बात को समझने के करीब ही नहीं? ए सुनने वाले, तुझे जो बुराई पहुंचती है वो अल्लाह की तरफ से है, और तुझे जो बुराई पहुंचती है वो तेरी अपनी तरफ से है। यानी जो भलाई पहुंचती है वो तो अल्लाह की तरफ से है, लेकिन जो बुराई पहुंचती है वो हमारे अपने आमाल होते हैं, वो हमारे अपने करतूत होते हैं, वो हमारी अपनी मुनाफिकतें रियाकारियां होती हैं जिसकी वजह से हमें बुराइयां मिलती हैं, हमें तकलीफें पहुंचती हैं। और ए हबीब, हमने तुम्हें सब लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजा है, और गवाही के लिए अल्लाह काफी है। जिसने रसूल का हुक्म माना, बेशक इसने अल्लाह का हुक्म माना। इत्तेबाए रसूल एक मुसलमान के लिए उतनी ही जरूरी है जितनी अल्लाह का हुक्म मानना है। ये दोनों चीजें साइड बाय साइड चलती हैं, आप इसको छोड़ नहीं सकते। जिसने रसूल का हुक्म माना, बेशक इसने अल्लाह का हुक्म माना, और जिसने मुंह मोड़ा तो हमने तुम्हें इन्हें बचाने के लिए नहीं भेजा। यानी जिसने मुंह मोड़ा आप उसको छोड़ दें,
आपका काम था पहुंचा देना, अगर ये नहीं अमल करना चाहते तो ना करें। और कहते हैं हमने फरमा बर्दारी की, फिर जब तुम्हारे पास से निकल कर जाते हैं तो इनमें से एक गिरोह वो आपके फरमान के बरखिलाफ रात को मंसूबे बनाते हैं और अल्लाह इनके रात के मंसूबे लिख रहा है। तो ए हबीब, तुम इनसे चश्म पोशी करो और अल्लाह पे भरोसा रखो और अल्लाह काफी है। इसी तरह जो दीन के रास्ते में आते हैं उनमें फितने, उनकी महफिलों में फितने फैलाने वाले लोग भी बहुत होते हैं। वो ऐसे होते हैं जो मंसूबे बनाते हैं, उनको भी चाहिए कि अल्लाह पे तवक्कल करें और अल्लाह की राह में लगे रहें, क्योंकि हर मुसलमान के लिए, हर ईमान वाले के लिए अल्लाह ही काफी है। तो क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते? अफला यततबरून अल-कुरान, कुरान गौर और फिक्र करने के लिए भेजा गया था, कुरान तिलावत करने के लिए भेजा गया था। और तिलावत का मानी क्या था कि इसको समझो और इसकी फरमाबरदारी करो और इसके अहकामात पे चलो। तो क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते? और अगर ये कुरान अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से होता तो जरूर इसमें बहुत ज्यादा इख्तिलाफ पाया जाता, लेकिन इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। और जब अमन या खौफ की कोई बात इनके पास आती है, अब जो ये है ये खाली खौफ फैलाने वाली खबर के मुतालिक एक अहम बात है, मुनाफिकों का तर्ज अमल बताया गया है कि मुनाफिकीन कौन होते हैं, और जब अमन या खौफ की कोई बात इनके पास आती है तो इसे फैलाने लगते हैं। हालांकि अगर इस बात को रसूल और अपने बाख्तियार लोगों की खिदमत में पेश करते तो जरूर उनमें से नतीजा निकालने की सलाहियत रखने वाले और उस खबर की हकीकत को जान लेते। अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो जरूर तुम में से चंद एक के अलावा सब शैतान के पीछे लग जाते। मुसलमान को क्या कहा गया है? कोई खबर भी मिले उसकी तहकीक करो और उसको स्प्रेड वैसे मत करना शुरू कर दिया करो, क्योंकि जो बगैर किसी सोच के, बगैर किसी तस्दीक के स्प्रेड करते हैं वो गलत कर रहे होते हैं। हमें यहाँ से ये मैसेज भी मिलता है। आगे जो है, जहाद के हुक्म और तर्क जहाद से मुमानियत की गई है। तो ए हबीब, अल्लाह की राह में जहाद करें, आपको आपकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं दी जाएगी, और मुसलमानों को जहाद की तरगीब देते रहो, अनकरीब अल्लाह काफिरों की ताकत रोक देगा। और अल्लाह की ताकत सबसे ज्यादा मजबूत है और इसका अजाब सबसे ज्यादा शदीद है। जो अच्छी सिफारिश करे इनके लिए इनका अजर है। अच्छी सिफारिश बाइसे सवाब और बुरी सिफारिश जो है वो नाजायज है। जो अच्छी सिफारिश करे इसके लिए इसका अजर है, और जो बुरी सिफारिश करे इसके लिए इसमें इसके लिए इसमें से हिस्सा है, और अल्लाह हर शय पर कादिर है। और जब तुम्हें किसी लफ्ज से सलाम किया जाए तो तुम इससे बेहतर लफ्ज से जवाब दो या वही लफ्ज कह दो। आज हमने कहा हाय, हेलो, हाउ आर यू और चीजें निकाल दी, हे ब्रो, व्हाट्स अप। अल्लाह ताला ने हमें कहा क्या कहे कि एक दूसरे पे सलामती भेजो। एक मुसलमान दूसरे में मुसलमान का इतना खौर खौर कि क्या कहता है, अस्सलामु अलैकुम, आप पे सलामती हो। ये एक दुआ है, आप पे सलामती हो। पहले ही एक देखो दिल नरम हो जाता है, मैं कहूँ तुम पे सलामती हो, कितना दिल नरम होता है, मेरी खैर ख्वाह। और दूसरा मुसलमान क्या कहता है, वालेकुमुस्सलाम, आप पे भी सलामती हो। अगर कोई कह रहा है अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू तो मैं क्या कहूंगी, वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इसी तरह जो जैसा सलाम करे हमने उससे एहसन तरीके से सलाम करना है। आज सलाम आम नहीं किया जा, आज हम सिर्फ उसको सलाम करते हैं जिसको हम जानते हैं, लेकिन एक मुसलमान तमाम अपने मुसलमान बहन भाइयों को सलाम करता है, चाहे वो जाने या ना जाने। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहू, अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और वो जरूर तुम्हें कयामत के दिन इकट्ठा करेगा, जिसमें कोई शक नहीं, और अल्लाह से ज्यादा किसकी बात सच्ची है। अब मुनाफिकीन के बारे में बताया जा रहा है, कैसे वो सीधी पे राह पे चलते चलते पलट जाते हैं, उल्टे हो जाते हैं। तो तुम्हें क्या हुआ है कि मुनाफिकीन के बारे में दो गिरोह हो गए, हालांकि अल्लाह ने इनके अमाल के सबब इनके दिलों को उल्टा कर दिया। अल्लाह क्यों दिल फेर देता है? लोगों के अमाल की वजह से, उनके अमाल में कोई ऐसी चीज होती है जिसकी वजह से अल्लाह उन्हें फेर देता है। तो तुम्हें क्या हुआ है, मुनाफिकीन के बारे में दो गिरोह हो गए, हालांकि अल्लाह ने इनके अमाल के सबब इनके दिलों को उल्टा कर दिया। क्या तुम ये चाहते हो कि तुम इसे राह दिखाओ जिसे अल्लाह ने गुमराह कर दिया, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो हरगिज इसके लिए हिदायत का रास्ता
तो हरगिज तू इसके लिए हिदायत का रास्ता ना पाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिनहुम। मुनाफिकों का कुफर और सरकशी में हद से तजावज और मुसलमानों को नसीहत की जा रही है अगली आयत में, वो तो ये चाहते हैं जैसे वो काफिर हुए, काश के तुम भी वैसे ही काफिर हो जाओ, फिर तुम सब एक जैसे हो जाओ। और आज भी जो इस्लाम पे नहीं चलता वो चाहता है कि आप भी मत चलें। जो खुद नहीं चल पा रहा ना, जो अपने नफ्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहा, वो आपको भी पता ही कहेगा, अरे तुम कितनी बेवकूफ हो, तुम कितनी ओल्ड फैशन हो गई हो, तुम कैसी पेंडू की तरह दुपट्टे लेके फिर रही हो, देखो मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ, कितनी मॉडर्न लग रही हूँ, चलो हम दोनों नहीं लेते। वो क्यों ऐसा चाहता है? क्योंकि वो अपने दिल को तसल्ली देना चाहता है कि मैं सही काम नहीं कर रहा तो ये लोग क्यों सही काम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला देखे, अल्लाह ताला सब जानता है, वो तो ये चाहते हैं जैसे वो काफिर हुए, काश के तुम भी वैसे ही काफिर हो जाओ, फिर तुम सब एक ही जैसे हो जाओ। और तमाम काफिर ये चाहते हैं, अगर हम उन्हें फॉलो कर रहे हैं हम उन्हीं जैसे हो जाएं और हम सब ही काफिर हो जाएं। तो तुम इनमें से किसी को अपना दोस्त ना बनाओ जब तक कि वो अल्लाह की राह में हिजरत ना करें, यानी कि जब तक वो अल्लाह की राह में गुनाह ना छोड़ दें, अपने गुनाहों से, अपनी गंदी सोच से हिजरत ना कर लें, तो तुम उन्हें दोस्त ना बनाओ। फिर अगर वो मुंह फेरें तो इन्हें पकड़ो और जहां पाओ कत्ल करो, और इनमें से किसी को ना दोस्त बनाओ और ना ही मददगार। मुसलमान मुल्क की खारजा पॉलिसी है अगली आयत में, मगर इन लोगों को कत्ल ना करो जो ऐसी कौम से ताल्लुक रखते हैं कि तुम्हारे और इनके दरमियान अमन का मौईदा हो, या तुम्हारे पास इस हाल में आए कि इनके दिल तुमसे लड़ाई करने से तंग आ चुके हों, या तुम्हारे साथ मिलकर अपनी कौम से लड़ें, और अगर अल्लाह चाहता तो जरूर इन्हें तुम पर मुसल्लत कर देता, और बेशक तुमसे लड़ते, फिर अगर वो तुमसे दूर रहें और ना लड़ें और तुम्हारी तरफ सुलह का पैगाम भेजें, तो सुलह की सूरत में अल्लाह ने तुम्हें इन पर लड़ाई का कोई रास्ता नहीं रखा। कुफार से सुलह और लड़ाई के हवाले से चंद अहकाम हैं ये। अनकरीब तुम कुछ दूसरों को पाओगे जो चाहते हैं कि वो तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें। ये कौन है? मुनाफिक। वो एक्सेप्ट ही नहीं करता कि वो गलत रविश पे है, वो सबसे बना के रखता है। वो कफार के पास जाता है तो कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, और जब मुसलमानों के पास आता है हम तुम्हारे साथ हैं, और वो मिडल रोड में है, वो किसी को सही कह ही नहीं रहे, और ये बहुत गलत रविश है। और खुद से सवाल कीजिए, क्या कहीं मैं इस रविश का शिकार तो नहीं हूं कि जब कोई मेरी मॉडर्न दोस्त मुझे कहती है, सो कॉल्ड मॉडर्न दोस्त जिसको अभी तक इल्म नहीं आया, कहती है कि दुपट्टा उतार दो, तो दिल दिल में मैं कहती हूँ हाँ कह तो सही रही है, अब मेरी आगे अपॉर्चुनिटीज खत्म हो जाएंगी, कल को मेरे रिश्ते भी आने हैं, वो रिश्ते कैसे आएंगे। और फिर जब मैं इस दीनदारों के साथ होती तो मैं कहती हूँ नहीं आप भी सही कह रही हैं, और मैं बीच में दिल मेरा वहीं पे अटका हुआ है। अनकरीब तुम कुछ दूसरों को पाओगे जो चाहते हैं कि वो तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें, यानी वो किसी से लड़ते, किसी के गलत कहते ही नहीं है। हक और बातिल कभी एक जैसा हो सकता है? ऐसा हो सकता है कि आप हक को हक कहें और बातिल को बातिल कहें और फिर आप बीच में रहें? नहीं, वो आप एक साइड पे हो जाएंगे। और बीच में कौन रहता है? जो कहता है हक भी ठीक है और बातिल भी ठीक है, तो वो क्या बन जाता है? मुनाफिक। अनकरीब तुम कुछ दूसरों को पाओगे जो चाहते हैं कि वो तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें, लेकिन जब कभी इन्हें फितने की तरफ फेरा जाता है तो इसमें ओंधे जा पड़ते हैं, फिर अगर वो तुमसे किनारा कशी ना करें तो तुम्हारे साथ सुलह ना करें और अपने हाथ तुमसे लड़ने से ना रोकें, तो तुम इन्हें पकड़ लो और जहां पाओ इन्हें कत्ल कर दो। और यही वो लोग हैं जिनके खिलाफ हमने तुम्हें खुला इख्तियार दिया है। और किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि किसी मुसलमान को कत्ल करे, मगर ये कि गलती से हो जाए। मुसलमान को नाहक कत्ल करना हराम है। कोई मुसलमान किसी मुसलमान को ना हक कत्ल नहीं कर सकता, और किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि किसी मुसलमान को कत्ल करे मगर ये के गलती से हो जाए, दैट इज समथिंग एल्स, लेकिन कोई किसी को कत्ल नहीं कर सकता। आगे कत्ल खता की सूरतें और इनके अहकाम बताए जा रहे हैं। और जो किसी मुसलमान को गलती से कत्ल कर दे, तो एक मुसलमान गुलाम को आजाद करना और दियत देना लाजिम है जो मकतूल के घर वालों के हवाले की जाए, सिवाय इसके कि वो माफ कर दे। फिर अगर वो मकतूल तुम्हारी दुश्मन कौम से हो और वो मकतूल खुद मुसलमान हो, तो सिर्फ एक मुसलमान गुलाम का आजाद करना लाजिम है। और अगर वो मकतूल इस कौम में से हो
कि तुम्हारे और इनके दरमियान मौईदा हो तो इनके घर वालों के हवाले दियत की जाए और एक मुसलमान गुलाम या लोंडी को आजाद किया जाए, फिर जैसे गुलाम ना मिले तो 2 महीने के मुसलसल रोजे लाजिम हैं। ये अल्लाह की बारगाह में इसकी तौबा है और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। आगे बताया जा रहा है कि मुसलमान को जानबूझकर कत्ल करने पे शहीद किस्म का अजाब है, आगे वो बताया जा रहा है, और जो किसी मुसलमान को जानबूझकर कत्ल कर दे तो इसका बदला जहन्नुम है, अरसाए दराज तक इसमें रहेगा और अल्लाह ने इस पर गजब किया और इस पर लानत की और इसके लिए बड़ा अजाब तैयार कर रखा है। कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान को नाहक कत्ल नहीं कर सकता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा दरबतुम फी सबीलिल्लाह, ए ईमान वालों, जब तुम अल्लाह के रास्ते में चलो तो खूब तहकीक कर लिया करो और जो तुम्हें सलाम करे इसे ये ना कहो कि तू मुसलमान नहीं। यहाँ पे एक वाक्या है, कुछ मुसलमान गुजर रहे थे, उन्होंने एक शख्स को देखा कि इसके पास माल गनीमत भी है, तो उन्होंने और वो कलमा भी पढ़ा है, साहबा ने सोचा कि शायद जान बचाने के लिए ये इस्लाम से बचने हमसे हमारे से बचने के लिए कलमा पढ़ा है, तो उन्होंने उसको कत्ल कर दिया। ये खबर जो थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची कि उसने कलमा पढ़ लिया था और फिर इन लोगों ने जल्दी की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब वो कलमा पढ़ चुका था तो तुम क्या कल कयामत के दिन उसके कलमे के आगे तुम लोग क्या जवाब दोगे, जब उसने कलमा पढ़ लिया था तो तुम लोगों ने क्यों जल्दी की, तुमने नाहक उनको क्यों मार डाला। मोमिन जो होता है वो समझ बूझ और फरासत से काम करता है, जल्दी में काम नहीं करता, क्योंकि जल्दी का काम शैतान का काम होता है। ये आयत उसी के वाक्य के बारे में आई है, ए ईमान वालों, जब तुम अल्लाह के रास्ते में चलो तो खूब तहकीक कर लिया करो, यानी पहले जान तो लो कि अगला बंदा क्या कह रहा था, पहले जान तो लो कि अगले बंदे की नीयत क्या थी, क्या गलती से उसने कुछ कह दिया था या उसकी नीयत थी ये कहने की, फिर फतवे जारी करो, ना हक कत्ल ना करो। खूब तहकीक करेगा और फिर बात करेगा, और जो तुम्हें सलाम करे इसे ये ना कहो कि तुम मुसलमान नहीं, यानी कोई हो, तुम आपको क्या पता कि किसी के दिल का हाल क्या है, कोई सलाम कर रहा है, कोई रविश क्या कहे तुम मुसलमान नहीं, तुम तो हो ही नहीं सकते, यू नेवर नो। तुम दुनियावी जिंदगी का सामान चाहते हो, बस अल्लाह के पास बहुत से गनीमत के माल हैं, पहले तुम भी ऐसे ही थे तो अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, तो खूब तहकीक कर लो, बेशक अल्लाह तमाम अमाल से खबरदार है। अगर कोई अल्लाह की तरफ आ गया है तो क्या ये उसका कमाल है, क्या ये उस बंदे का कमाल है, नहीं। ये किसका कमाल है, अल्लाह का, लेकिन हम क्या इसको कमाल समझते हैं, नहीं। और हम कहते हैं कि हम पे कोई, हमने ऐसा अमल कर दिया है, हमने बुरी कोई जादू का काम कर दिया है कि अल्लाह ने हम पे करम कर दिया है, खालिस्तन अल्लाह का फजल होता है जो अल्लाह किसी को चुन लेता है, और अल्लाह के, और अल्लाह ने सबसे भलाई का, हम कौन सी आयत थे, 94, तो खूब तहकीक कर लो, बेशक अल्लाह तमाम अमाल से खबरदार है। उजर वालों के अलावा जो मुसलमान जहाद से बैठे रहे और वो और अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों के साथ जहाद करने वाले बराबर नहीं, यानी अगर कोई बैठा रहा, किसी को कोई प्रॉब्लम थी, कोई बैठ गया, ठीक है, और जो जहाद के लिए निकल गए, क्या वो बराबर होंगे, बराबर नहीं। अपनी जानों और मालों के साथ जहाद करने वालों को बैठे रहने वालों पर अल्लाह ने दर्जे के एतबार से फजीलत अता फरमाई है, और अल्लाह ने सबसे भलाई का वादा फरमाया है, और अल्लाह ने जहाद करने वालों को बैठ रहने वालों पर बहुत बड़े अजर की फजीलत अता फरमाई है। अब इसकी देखिए अल्लाह ताला की हिकमत देखिए, अगर सबको एक जैसा सवाब मिलता तो कोई निकलता क्या, नहीं। अल्लाह ने कहा फजीलत चाहिए, तुम्हें एक्स्ट्रा क्रेडिट चाहिए, तुम्हें जन्नत और फिरदौस चाहिए, तो वैसे काम भी तो करो कि जन्नत और फिरदौस में जा सको। इसकी तरफ से बहुत से दर्जात और बख्शिश और रहमत है, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। बेशक वो लोग जिनकी जान फरिश्ते इस हाल में कब्ज करते हैं कि वो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले होते हैं, इनसे फरिश्ते कहते हैं तुम किस हालत में थे, वो कहते हैं हम जमीन में कमजोर थे, तो फरिश्ते कहते हैं क्या अल्लाह की जमीन कुशादा ना थी कि तुम इसमें हिजरत कर जाते, तो ये वो लोग
हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और वो कितनी बुरी लौटने की जगह है। आज मुसलमान दुनियावी फायदे के लिए देखा गया तो वो ऐसे सर्कमस्टेंसेस या ऐसी जगहों पे रह रहा है जहां पे अल्लाह के खिलाफ, अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ सब काम हो रहा है, और चाहिए क्या है उसको, दुनियावी फायदा। और फिर कहते हैं हम प्रैक्टिस नहीं कर सकते, हम प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स नहीं बन सकते। इवन इन पाकिस्तान ऐसी जॉब्स ऑफर की जाती हैं कि आपको नमाज पढ़ने का टाइम नहीं मिलता, आपको उसमें बहुत कुछ मिला जाता है। ऐसी जॉब्स ऑफर की जाती हैं औरतों को जिसमें उन्हें सर्टन ड्रेस कोड अपनाना होता है और वो इस्लाम की हदूद में नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा है, अगर कभी भी ऐसा कोई चीज है तो आपने हिजरत कर जानी है, और अगर हिजरत नहीं करोगे और फरिश्ते तुम्हारी जान निकाल लेंगे तो कहेंगे तुम्हें ताकत नहीं थी कि तुम वहां से चले जाओ, वो कहेंगे नहीं हम कमजोर थे, वो कहेंगे नहीं तो फिर मजा चखो, यानी जिस हालत में हो आपको उसका मजा चखना पड़ेगा। तो ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और वो कितनी बुरी लौटने की जगह है। मगर वो मजबूर मर्द और औरतें और बच्चे जो ना तो कोई तदबीर करने की ताकत रखते थे, अल्लाह ताला कितने रहमान है, साथ ही क्या थी, मगर वो मर्द और औरतें और बच्चे जो ना कोई तदबीर करने की ताकत रखते थे और ना रास्ता जानते हो, तो अनकरीब अल्लाह इन लोगों से दरगुजर फरमाएगा और अल्लाह माफ फरमाने वाला बख्शने वाला है। हर चीज का एंड पता क्या आता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, जो नियत होगी, जो आप सफर कर रहे होगे, वो मेरा रब जो मेरी शहर रख से भी ज्यादा करीब है, क्या उसको नहीं पता होगा कि वो बंदा किस तकलीफ से गुजर रहा है या वो किस चीज से गुजर रहा है और वो किस सर्कमस्टेंसेस में है और वो ट्राई कर रहा है या नहीं कर रहा। और जो अल्लाह की राह में हिजरत करे तो वो जमीन में बहुत जगह और गुंजाइश पाएगा, यानी जो कोशिश करेगा फिजिकल हिजरत भी और गुनाहों से हिजरत भी, गुनाह छोड़ने की कोशिश करेगा और जब नहीं छूटेगा तो अल्लाह से मदद मांगेगा तो अल्लाह ताला उस पर बहुत रहम करेगा। और जो अपने घर से अल्लाह और रसूल की तरफ हिजरत करते हुए निकला फिर इसे मौत ने आ लिया तो इस क्या सवाब अल्लाह के जिम्मे पर हो गया, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। और जब तुम जमीन में सफर करो तो तुम पर गुनाह नहीं कि बास नमाजें कसर से पढ़ो, कसर नमाज का यहाँ पे हुक्म आ गया है, एक सर्टन डिस्टेंस है, अगर आप उससे बाहर चले जाएं, एक इसके रूल्स हैं, ये ऐसे ही नहीं पढ़ सकते, प्रॉपर रूल्स आप पढ़ें, उसको फॉलो करें तो कसर नमाज जो है वो मस्त है। अल्लाह ताला कहते हैं जो आसानी में तुम्हें दे रहा हूं उसको ले लो, तो इस आयत में आपको कसर नमाज का हुक्म दिया जा रहा है। और जब तुम जमीन में सफर करो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं कि बास नमाजें कसर से पढ़ो, अगर तुम्हें यह अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें ईजा देंगे, बेशक कुफार तुम्हारे खुले दुश्मन है। आगे नमाज खौफ का जो है वो हुक्म आ गया है कि जंग में कैसे नमाज पढ़नी है, और ए हबीब जब तुम इनमें तशरीफ फरमा हो फिर नमाज में इनकी इमामत करो तो चाहिए कि इनमें से एक जमात तुम्हारे साथ हो और वो अपने हथियार लिए रहें, और फिर जब वो सजदा कर लें तो हटकर तुमसे पीछे हो जाएं, और अब दूसरी जमात आए जो इस वक्त तक नमाज में शरीक ना थी, अब वो तुम्हारे साथ नमाज पढ़ें, और इन्हें भी चाहिए कि अपनी हिफाजत का सामान और अपने हथियार ले रहें। काफिर चाहते हैं कि अगर तुम अपने हथियारों और अपने साजो सामान से गाफिल हो जाओ तो एक ही दफा तुम पर हमला कर दें, और अगर तुम्हें बारिश के सबब तकलीफ हो या बीमार हो तो तुम पर कोई मुजायका नहीं कि अपने हथियार खोल रखो और अपनी हिफाजत का सामान ले रहो, बेशक अल्लाह ने काफिरों के लिए जिल्लत का अजाब तैयार कर रखा है। फिर जब तुम नमाज पढ़ लो तो खड़े और बैठे और करवटों पर लेटे अल्लाह को याद करो, फिर जब तुम मुतमईन हो जाओ तो हसबे मामूल नमाज कायम करो, बेशक नमाज मुसलमानों पर मुकर्रा वक्त में फर्ज है, नमाज का फर्ज है मुकर्रा वक्त पे, कजा करके पढ़ो, पहले सारे काम कर लेती हूँ फिर नमाज पढ़ लेती, जैसे अजान हो अव्वल वक्त में पढ़ो, और काफिरों की तलाश में सुस्ती ना करो, अगर तुम्हें दुख पहुंचाते हैं तो जैसा तुम्हें दुख पहुंचाते हैं वैसा ही इन्हें भी दुख पहुंचाओ, हालांकि तुम अल्लाह से वो उम्मीद रखते हो जो वो नहीं रखते, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। ए हबीब बेशक हमने तुम्हारी तरफ सच्ची किताब उतारी ताकि तुम लोगों में इस हक के साथ फैसला करो जो अल्लाह ने तुम्हें दिखाया है, और तुम खयामत करने वालों की तरफ ना
झगड़ा करो, ये उसी वाक्य की तरफ इशारा है। और अल्लाह की बारगाह में इस्तगफार करें, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। और इन लोगों की तरफ से ना झगड़ा झगड़ना जो अपनी जानों को खयानत में डालते हैं, बेशक अल्लाह पसंद नहीं करता उसे जो बहुत खयानत करने वाला बड़ा गुनाहगार हो। यानी जो बंदे किसी की साइड इस बिना पे लें, उन्हें पता हो कि चीज गलत है लेकिन वो अदल से काम ना ले, लेकिन ये हमारे रिश्तेदार हैं या किसी बड़ी जगह से बिलोंग करते हैं या हमें कोई फायदा देंगे, तो वो क्या कर रहे हैं? खयानत। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? और इन लोगों की तरफ से ना झगड़ना जो अपनी जानों को खयानत में डालते हैं, बेशक अल्लाह पसंद नहीं करता उसे जो बहुत खयानत करने वाला बड़ा गुनहगार हो। वो लोगों से शर्माते हैं और अल्लाह से नहीं शर्माते। हम भी तो लोगों से शर्माते हैं लेकिन अल्लाह से बिल्कुल नहीं शर्माते। वो लोगों से शर्माते हैं और अल्लाह से नहीं शर्माते, हालांकि अल्लाह इस वक्त भी इनके साथ होता है जब वो रात को ऐसी बात का मशवरा करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, जो रात को ना महरमों से बात करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, जो रात को हर वो काम करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, जो रात को अकेले में गुनाह का इर्तकाब करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, और अल्लाह इनके कामों को घेरे हुए है। इंसान कितना बेवकूफ है। इंसान को ये पता भी है कि अल्लाह हर लम्हे मुझे देख रहा है, फिर भी वो ऐसे काम करे जाता है। ए लोगों सुन लो, ये तुम ही हो जो दुनिया की जिंदगी में इसकी तरफ से झगड़े, तो कयामत के दिन इनकी तरफ से अल्लाह से कौन झगड़ेगा? यानी तुम उसकी साइड ले रहे हो, तुम उसके चोर की साइड ले रहे हो, तुम अपने उस रिश्तेदार की साइड ले रहे हो जो हक पे नहीं है, तुम उसकी तरफ से झगड़ रहे हो, तो कल कयामत के दिन क्या तुम अल्लाह से झगड़ सकोगे? क्या तुम अदल के खिलाफ खड़े हो सकोगे? या कौन इनका कारसाज होगा? और जो कोई बुरा काम करे या अपनी जान पर जुल्म करे फिर अल्लाह से मगफरत तलब करे तो अल्लाह को बख्शने वाला मेहरबान पाएगा। बेहतरीन पॉइंट और अमल का मोती जो मुझे इस दफा मिला शुरू में ही कि इबलीसियत में और इंसानियत में क्या फर्क है, कि इबलीस तो गुनाह करेगा, गलती करेगा और हर धर्म बनेगा, लेकिन इंसान क्या करेगा? गलती करेगा, उससे गुनाह हो जाएगा, तौबा करेगा और अपने गुनाह पे इसरार नहीं करेगा। और जो कोई गलती या गुनाह का इर्तकाब करे फिर किसी बेगुनाह पर इसका इल्जाम लगा दे तो यकीनन इसने बहतान और खुला गुनाह उठाया। यानी गुनाह किसी ने किया लेकिन बहतान किसी पे लगा दिया तो उसका बहुत गुनाह होगा। और ए हबीब, अगर तुम्हारे ऊपर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो इसमें एक गिरोह ने आपको सही फैसला करने से हटाने का इरादा किया था, हालांकि वो अपने आप ही को गुमराह कर रहे थे और आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, और अल्लाह ने आप पर किताब और हिकमत नाजिल फरमाई और आपको वो सब कुछ सिखा दिया जो आप ना जानते थे, और आप पर अल्लाह का फजल बहुत बड़ा है। ये उसी वाक्य की बात है। उनके अक्सर खुफिया मशवरों में कोई भलाई नहीं होती, मगर इन लोगों के मशवरों में जो सदके या नेकी या लोगों में बाहम सुलह कराने का मशवरा देते हैं। किनके मशवरों में? क्या हमें बुराई के कामों में मशवरे करने चाहिए? आओ प्लानिंग करते हैं कैसे हमें अपनी देवरानी या अपनी जेठानी को तंग करूंगी, आओ प्लानिंग करते हैं कैसे तुम्हारी दादी को मैं नाको चने चबाऊंगी, आओ प्लानिंग करते हैं तुम्हारे अबू ने मुझे रुलाया है अब मैं उन्हें रुलाऊंगी। कह रहे नहीं, मशवरे कौन से खैर वाले होते हैं? जो सदका करने का कहते हैं, जो नेकी करने का कहते हैं, जो सुलह करवाने का कहते हैं, वो मशवरे क्या होते हैं? खैर के होते हैं। और जो अल्लाह की रजामंदी तलाश करने के लिए ये काम करता है तो इससे अनकरीब हम बड़ा सवाब अता करेंगे। और जो इसके बाद के इसके लिए हिदायत बिल्कुल वाज़ह हो चुकी रसूल की मुखालिफत करे और मुसलमानों की राह से जुदा राह ले चले तो हम इसे उधर ही फेर देंगे जिधर वो फिरता है और इसे जहन्नुम में दाखिल करेंगे, और वो कितनी बुरी रोटने की जगह है। अल्लाह इस बात को नहीं बख्शता कि इसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाए। शिर्क कबीरा गुनाह है, ये वो गुनाह है जिसकी कोई माफी नहीं है। इसके अलावा अल्लाह जिसे चाहे माफ कर दे, और इससे नीचे जो कुछ है जिसे चाहे माफ कर दे, और जो अल्लाह का शरीक ठहराए वो दूर की गुमराही में जा पड़ा। ये शिर्क करने वाले अल्लाह के सिवा इबादत नहीं करते मगर चंद औरतों की, और ये इबादत नहीं करते मगर सरकश शैतान की जिस पर अल्लाह ने लानत की। और इनसे कहा मैं जरूर तेरे बंदों से मुकर्रा हिस्सा लूंगा और मैं जरूर इन्हें गुमराह करूंगा। शैतान ने अल्लाह ताला से क्या कहा था? मैं जरूर तेरे बंदों को गुमराह करूंगा। ये नहीं कह रहा मैं जरूर अपने बंदों को, बंदे हम किसके हैं?
अल्लाह के शैतान कह रहे जरूर तेरे बंदों को गुमराह करूंगा और ऐसे गुमराह करूंगा वला उमन्यन्नहुम और इन्हें उम्मीदें दिलाऊंगा। उम्मीद नहीं होती कि अल्लाह ताला हमें ऐसे ही माफ कर देंगे। अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, मुझे माफ कर देगा, मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात मिल जाएगी, मैं तो ऐसे ही बख्शा जाऊंगा, मैं थोड़े से अच्छे काम कर लूंगा। तो वो क्या कह रहा है शैतान, मैं जरूर इन्हें गुमराह करूंगा और इन्हें उम्मीदें दिलाऊंगा और इन्हें जरूर हुक्म दूंगा तो ये जरूर जानवरों के कान चीरेंगे यानी गैर अल्लाह की नजरें करेंगे और इन्हें जरूर हुक्म दूंगा तो ये अल्लाह की पैदा की हुई चीजें बदल देंगे यानी अपने खदो खाल बदल देंगे। और ये वो चीज है जो आज मुसलमान भी करते हुए देखे जा रहे हैं। वी डोंट वॉन्ट टू गेट ओल्ड, हम अपने आप को बदल ही डालेंगे। तो कितना बदल डालेंगे, एक दिन जो नफ्स पैदा हुआ है उसने एक उम्र गुजार के बूढ़ा तो होना ही है, आप कितना बदल डालेंगे। हकीकी हुस्न और जिंदगी और उम्र एक जैसी तो जन्नत में रहेगी, हम क्यों इस दुनिया को जन्नत बनाने में लगे हुए हैं जो कि बन ही नहीं सकती। जो ये और तो ये कि अल्लाह की पैदा की हुई चीजें बदल देंगे और जो अल्लाह को छोड़कर शैतान के दोस्त बनाए तो वो खुले नुकसान में जा पड़ा। और अगर देखा जाए शैतान ने इंसान को आज इन तमाम चीजों से गुमराह कर दिया है। शैतान इन्हें वादे देता है और आरजुएं दिलाता है और शैतान इन्हें सिर्फ फरेब के वादे देता है यानी उसके वादों की कोई हकीकत नहीं है। इनका ठिकाना दोजख है और ये इससे बचने की जगह ना पाएंगे। अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिन्हुम, और जो ईमान लाए और अच्छे काम करे। देखिए अल्लाह ताला कितना रहमान है। अगर मैं सोचती हूँ कोई लिखा होता कि कोई खास नसब या कोई खास कैरेक्टर से होता तो हम तड़प रहे होते कि हाय हम तो नहीं है। अल्लाह ने कुछ क्राइटेरिया नहीं लिखा, क्या है, ईमान लाए और नेक काम करें, और जो ईमान लाए और अच्छे काम करें तो उन करीब हम इन्हें ऐसे बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं, इनमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह का सच्चा वादा है और अल्लाह से ज्यादा किसकी बात सच्ची है। ना तुम्हारी झूठी उम्मीदों की कोई हैसियत है और ना ही अहले किताब की झूठी उम्मीदों की। जो कोई बुराई करेगा इसे इसका बदला दिया जाएगा। ये नहीं आप कर सकते कि मैंने बुराई की, मैंने गुनाह किया लेकिन मैं ऐसे ही चली जाऊंगी। और हम ऐसे गुनाह कर रहे हैं, हम कहते हैं हम जो मर्जी करते रहे हमारी पकड़ नहीं होगी, ऐसे नहीं होगा। जो कोई बुराई करेगा इसे इसका बदला दिया जाएगा और अल्लाह के सिवा ना कोई अपनी अपना हिमायती पाएगा और ना ही मददगार। और जो कोई मर्द या औरत अच्छे अमल करे, देखें जहां पे दुनियावी निजाम चलाने के लिए मर्द और औरत में एक कवाम बनाया था और एक लोअर, लेकिन अल्लाह के नजदीक तो सब बराबर है। जो हमें इस्लाम से दूर करते हैं ना, वो ये नहीं समझते कि अल्लाह ताला ने एक सोशल सर्कल चलाने के लिए ये रूल बनाया है, लेकिन अल्लाह के नजदीक मर्द और औरत बराबर हैं। और जो कोई मर्द या औरत अच्छे अमल करे और वो मुसलमान भी हो, अच्छे अमल करे और आज क्या कहते हैं मुसलमान ही है लेकिन काम बहुत अच्छे करते हैं, जब बेस सही नहीं होगी क्या इमारत ठहरेगी, जब अकीदा सही नहीं होगा क्या वो जन्नत में जाएंगे। जो अच्छे अमल करे और वो मुसलमान भी हो तो यही लोग जन्नत में दाखिल होंगे और इन पर तिल के बराबर जुल्म नहीं किया जाएगा। और उसे बेहतर किसका दीन जिसने अपने चेहरा अल्लाह के लिए झुका दिया और वो नेकी करने वाला हुआ। तो वो इब्राहिम के दीन का पैरोकार जो हर बातिल से जुदा है। इब्राहिम हनीफन, इब्राहिम जो थे वो अल्लाह की तरफ यकसू थे, ही वॉज अ फोकस्ड मुस्लिम। और कुरान का मतलूब इंसान कौन सा है, जो फोकस्ड मुस्लिम हो। और अल्लाह ने इब्राहिम को अपना गहरा दोस्त बना लिया। अल्लाह अकबर, जो अल्लाह की राह में अपना चेहरा झुका ले यानी उसके तमाम अमाल उसके तमाम कामों की डायरेक्शन क्या हो, अल्लाह को राजी करने के लिए। फोकल पॉइंट क्या हो, अल्लाह को राजी करना, तो अल्लाह उन्हें गहरा दोस्त बना लेता है। जैसे वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीलन, और अल्लाह ने इब्राहिम को अपना गहरा दोस्त बना लिया। वलिल्लाहि मा फिस्समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह हर शय को घेरे हुए है। और आपसे औरतों के बारे में फतवे मांगते हैं, तुम बताओ अल्लाह और जो किताब तुम्हारे सामने तिलावत की जाती है वो तुम्हें इन औरतों के बारे में फतवे देता है कि इनके हकूक अदा करो, वो तुम्हें फतवे देता है कि इन यतीम लड़कियों के बारे में जिन्हें
जिन्हें तुम इनका मुकर्रर किया हो मिरास का हिस्सा नहीं देते और इनसे निकाह करने से बेरुगबती करते हो, हुक्म ये देता है कि तुम ये काम ना करो और कमजोर बच्चों के बारे में फतवा देता है कि इनके हकूक अदा करो और यतीमों के हक में इंसाफ पर कायम रहो। और तुम जो नेकी करते हो तो अल्लाह सब जानता है। और अगर किसी औरत को अपने शोहर की ज्यादती या बेरुगबती का अंदेशा हो, देखिए इस्लाम और अल्लाह ताला कहते हैं पूरी कोशिश कर लो घर बचाने की, पूरी कोशिश कर लो, लेकिन अल्लाह ताला ने तलाक का हक भी दिया है, क्योंकि कई दफा कुछ लोग फितरत से बाज नहीं, या कुछ लोग ऐसे काम करवाना चाहते हैं जो अल्लाह के हुक्म के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के बिल्कुल खिलाफ है, तो हमने वो माननी है नहीं। आप देखिए उन मर्दों के बारे में बात हो रही है जो राह हक से दूर हैं। और अगर किसी औरत को अपने शोहर की ज्यादती या बेरुगबती का अंदेशा हो तो इस पर कोई हर्ज नहीं कि आपस में सुलह कर लें, और सुलह बेहतर है। और दिल को लालच के करीब कर दिया गया, और अगर तुम नेकी और परहेजगारी इख्तियार करो तो अल्लाह तुम्हारे कामों की खबर रहता है। पर हरगिज ना हो सकेगा कि औरतों को बराबर रखो, यानी जो ज्यादा शादियां कर लेते हैं उनके बारे में, और तुमको हरगिज ना हो सकेगा कि औरतों को बराबर रखो अगरचे तुम कितनी ही इसके हरीस हिर्स करो, तो ये ना करो कि एक ही बीवी की तरह पूरे पूरे झुक जाओ और दूसरी लटकती हुई छोड़ दो। और अगर तुम नेकी और परहेजगारी इख्तियार करो तो बेशक अल्लाह बख्शने वाला है। यहाँ मर्दों को कहा जा रहा है कि अगर तुम इंसाफ नहीं कर सकते तो एक ही शादी करो, दो दो तीन तीन चार चार मत करो, और अगर वो मियां बीवी दोनों जुदा हो जाएं तो अल्लाह अपनी वुसत से हर एक को दूसरे से बेनियाज कर देगा, और अल्लाह वुसत वाला हिकमत वाला है। यानी कि ऐसा रिश्ता है जो आपको तकलीफ दे रहा है, जिसे नहीं निभ सकती, जो अल्लाह के अहकाम से दूर कर रहा है, तो क्या करो, अपना रास्ता अलहदा कर दो। और इसमें यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हारे तुम पे फजल करेगा, तुम्हारे लिए आसानी करेगा। और अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है। और बेशक हमने इन लोगों को जिन्होंने तुमसे पहले किताब दी गई और तुम्हें भी ताकीद फरमा दी कि अल्लाह से डरते रहो, और अगर ना मानो तो बेशक अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह बेनियाज है, खूबियों का मालिक है। और अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह काफी कारसाज है। ए लोगों, अगर वो चाहते तो तुम्हें ले जाएं और दूसरों को ले आएं, अल्लाह इस पर कादिर है। यानी अल्लाह तो बेनियाज है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है। जो दुनिया का इनाम चाहता है तो दुनिया और आखिरत का इनाम अल्लाह ही के पास है, और अल्लाह ही सुनता देखता है। यानी एक शख्स वो है जो दुनिया चाहता है तो उसको दुनिया ही मिलेगी, एक शख्स वो है जो दुनिया और आखिरत चाहता है उसको अल्लाह दोनों देगा। ए ईमान वालों, अल्लाह के लिए गवाही देते हुए इंसाफ पर खूब कायम रहो, यानी अपना हो पराया हो अदल पे कायम रहो। यहाँ पे एक लफ्ज आया है शोहदा अलिल्लाह, अल्लाह के गवाह बन जाओ, कितनी बड़ी बात है। ए लोगों जो ईमान लाए हो, आप सबसे खिताब है, ए ईमान वालों, अल्लाह के लिए गवाही देते हुए इंसाफ पर खूब कायम हो जाओ। यानी जब अल्लाह के लिए गवाही देनी पड़े तो क्या करो, इंसाफ से कायम, इंसाफ की बात करो, अपनी रिश्तेदारी अपनी एक तरफ की तरफ मिलान उसकी तरफ मत जाओ, बल्कि अल्लाह के गवाह बन जाओ, चाहे तुम्हारे अपने या वालिदैन या रिश्तेदारों के खिलाफ ही गवाही क्यों ना हो। और कितनी सख्त गवाही होगी कि अपने प्यारों के खिलाफ ही गवाही क्यों ना देनी पड़े, जब गवाही देनी पड़े तो अल्लाह के गवाह बनो, यानी सच्ची बात करो। जिस पर गवाही दो वो गनी हो या फकीर, यानी वो अमीर हो या गरीब, हक की बात करनी है। आपने अमीरी गरीबी से इंप्रेस नहीं होना, बहरहाल अल्लाह इनके ज्यादा करीब है। तो नफ्स की ख्वाहिश के पीछे ना चलो कि अदल ना करो, अगर तुम हेर फेर कर दो या मुंह फेरो तो अल्लाह को तुम्हारे कामों की खबर है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनू बिल्लाही व रसूलिही वल किताबी, ए ईमान वालों, अल्लाह और इसके रसूल पर और इसकी किताब पर जो जो इसने अपने रसूल पर उतारी और इस किताब पर जो इससे पहले नाजिल की गई, इन सब पर हमेशा ईमान रखो। और जो अल्लाह और इसके फरिश्तों और इसकी किताबों और इसके रसूलों और कयामत को ना माने तो वो जरूर दूर की गुमराही में जा पड़ा। बेशक वो लोग जो ईमान लाए फिर काफिर हो गए, फिर ईमान लाए फिर काफिर हो गए, फिर कुफर में और बढ़ गए, तो अल्लाह हरगिज ना इन्हें बख्शेगा और ना इन्हें राह दिखाएगा। जिन लोगों ने अल्लाह को माना फिर गुनाह किया,
फिर उस पर इसरार किया, फिर तौबा की, फिर गुनाह किया, फिर डट के उस पर खड़े हो गए, तो अल्लाह ताला उनको राह नहीं दिखाएगा। मुनाफिकों को खुशखबरी दो कि इनके लिए दर्दनाक अजाब है। वो जो मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त बनाते हैं, क्या ये इनके पास इज्जत ढूंढते हैं? अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं, क्या इनके पास इज्जत ढूंढते हैं? तो तमाम इज्जतों का मालिक अल्लाह है, और बेशक अल्लाह तुम पर किताब में ये हुक्म नाजिल फरमा चुका है कि जब तुम सुनो कि अल्लाह की आयतों का इनकार किया जा रहा है और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, तो इन लोगों के साथ ना बैठो। जो अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाते हैं उनके साथ ना बैठो, क्या मतलब? कुरान खोल के मजाक उड़ाते नहीं, अल्लाह की आयतों को मानते नहीं है, और जो मान रहे हैं उनका मजाक उड़ाते हैं। तो कहा गया उनके साथ ना बैठो जब तक कि वो किसी दूसरी बात में मशगूल ना हो जाएं, वरना तुम भी इन्हीं जैसे हो जाओगे। बेशक अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों सबको जहन्नुम में इकट्ठा कर देगा। अल्लाह ताला ने पहले कहा कि जहन्नुम तैयार की गई किसके लिए? काफिरों के लिए। लेकिन अगर हम उनके पास बैठेंगे, उनके साथ मिलके अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाएंगे, अल्लाह के अहकामात को नहीं मानेंगे, तो अल्लाह ने क्या कह रहे हैं कि हम तुम्हें और उन्हें इकट्ठा जहन्नुम में, तुम्हें और उन्हें जहन्नुम में इकट्ठा कर देंगे। वो जो तुम्हारे ऊपर गर्दिश जमाना का इंतजार करते रहते हैं, फिर अगर अल्लाह की तरफ से तुम्हें फतह मिले तो कहते हैं क्या हम तुम्हारे साथ ना थे। ये मुनाफिकों का किरदार बता रहा है, डिप्लोमेटिक लोग होते हैं, जो अब फतह मिल जाए तो कहते हैं हम तुम्हारे साथ ना थे। और अगर काफिरों के लिए फतह का हिस्सा हो तो इससे कहते हैं क्या हम तुम पर गालिब ना थे, और क्या हमने मुसलमानों को तुमसे रोके ना रखा, और अल्लाह तुम्हारे दरमियान कयामत के दिन फैसला कर देगा, और अल्लाह काफिरों को मुसलमानों पर कोई राह ना दिएगा। बेशक मुनाफिक लोग अपने गुमान में अल्लाह को फरेब देना चाहते हैं, और वही इन्हें गाफिल करके मारेगा। अल्लाहुम्मा तजल्ला मिनहुम। और जब तुम नमाज के लिए खड़े होते हैं, मुनाफिकों की सिफात हमने क्या चेक करना है कि कहीं खुदा ना खास्ता ये सिफात हमारे अंदर तो नहीं है। और जब तुम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो बड़े सुस्त होकर लोगों के सामने रियाकारी करते हुए खड़े होते हैं। अल्लाह, मुनाफिक नमाज के लिए खड़ा होता है तो बड़ा सुस्त होकर और सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए खड़ा होता है, और अल्लाह को बहुत थोड़ा याद करता है। जाहिर उसकी इंटेंशन ही नहीं है, तो क्या वो अल्लाह को याद करेगा? नहीं, वो अल्लाह को याद नहीं करता। दरमियान में डगमगा रहे हैं, ना इनकी तरफ है ना उनकी तरफ, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो इसके लिए कोई रास्ता ना पाओगे। ए ईमान वालो, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ। ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ। ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ। उनकी पैरवी मत करो, उनको फॉलो मत करो, उनसे इंस्पायर मत हो। ईमान वाला सिर्फ मुसलमान नहीं, ईमान वाले का किरदार ये नहीं है। क्या तुम ये चाहते हो कि अपने ऊपर अल्लाह के लिए सरी हुज्जत कायम कर लो? अल्लाह के आगे हम हुज्जत कायम करना चाहते हैं? बेशक मुनाफिक दोजख के सबसे निचले तबके में है। अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिनहुम, अल्लाह हमें उस तबके से बचाए। किसी को पता है कि जहन्नुम का सबसे निचला तबके का नाम क्या है? उसका नाम है हाबिया। और ये किसका तबका है? ख्वाहिश परस्तों का, जो अपनी ख्वाहिश की इत्तबा में लगे रहे। क्या तुम चाहते हो कि बेशक मुनाफिक दोजख के सबसे निचले तबके में है, तो और तुम हरगिज इनका कोई मददगार और तू हरगिज इनका कोई मददगार ना पाएगा, मगर जो लोग, अब उनकी बात की जा रही है, वो क्या करेंगे? अच्छे लोग, अल्लाह के प्यारे, मगर वो लोग जिन्होंने तोबा की और अपनी इसलाह कर ली और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लिया और अपना दीन खालिस अल्लाह के लिए कर लिया, तो ये मुसलमानों के साथ हैं, और कन करीब अल्लाह मुसलमानों को बड़ा सवाब देगा। नंबर वन क्या करेंगे? तोबा करेंगे। नंबर टू क्या करेंगे? अपनी इस्लाह करेंगे। अल्लाह की रस्सी की से क्या मुराद है? कुरान मजीद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, और अपना दीन खालिस अल्लाह के लिए करेंगे, यानी इंटेंशन क्या होगी? सिर्फ अल्लाह की रजा, इसके अलावा कुछ नहीं। तो ये मुसलमानों के साथ है, तो अल्लाह इनके साथ है, और इन करीब अल्लाह मुसलमानों को बड़ा सवाब देगा। और अगर तुम शुक्रगुजार बन जाओ और ईमान लाओ, तो अल्लाह तुम्हें अजाब देकर क्या करेगा?
और अल्लाह कदर करने वाला जानने वाला है। ये मुझे इतनी प्यारी आयत लगती है जिसमें अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, मैं तुम्हें अजाब देके क्या करूंगा, अल्लाह को क्या मिलेगा। जो इन जो कोई चीज बनाता है ना, कोई भी चीज, आम सी चीज भी उसके दिल के करीब होती है, वो उसको प्यारी होती है। अल्लाह ने इंसान को बनाया, उसको एक बहुत बड़ा रुतबा दिया, तो अल्लाह कह रहा है कि मैं तुम्हें अजाब देके क्या करूंगा, क्योंकि अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता, इंसान अपने आप पे खुद ही जुल्म करता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला, आज का पारा अल्लाह के करम से, अल्लाह की तौफीक से हमने पूरा किया। अब मैं चाहूंगी जल्दी से हम शेयरिंग्स कर लें। जी हम स्टार्ट करते हैं बैक से। हमको बातें में फर्क पड़ना है, ऐसे लोगों को दोस्त नहीं बनाना जो मुनाफिक हो और जो हमें गलत रास्ते में लेकर चले, और नशे की हालत में नमाज भी नहीं करना। अल्लाह अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता, हम खुद पे जुल्म करते हैं। और हमें इब्लीस जैसा नहीं बनना, कोई भी गुनाह हो जाए तो तौबा करनी है, डट के नहीं। माशाल्लाह हु लकु तला बिल्ला, वेरी नाइस। जी बेटा शिर्क नहीं करना और हसद नहीं करना और ईमान और अमन को याद, शाबाश। जी बेटा कुफर नहीं करना, फख्र नहीं करना, हमने मुनाफत से चक्के नहीं अपनानी, हमने आपको पते में पग रखना है और कोशिश करना है कि हमने जो है अमल नेक वाला कर। माशाल्लाह जी, मेरा छोटा सा बच्चा, मेरे बेटे ने क्या सीखा? कोई भी एक बात बता दो जो आपको अच्छी लगी, कोई एक बात। आप सोचो फिर मैं आपके पास दोबारा आती हूँ। जी आप बताएं। इसमें सबसे पहले हमने जो मेन चीज देखी है कि जो शादीशुदा औरत होती है उसके साथ निकाह नहीं हो सकता है। दूसरा ये है कि अगर जो औरत है वो अपने शौहर की बात नहीं मानती तो उसके लिए चार सजाएं मुकर्रर की गई है कि सबसे पहले उसको समझाया जाए, फिर बिस्तर अलग कर दिया जाए, और अगर फिर भी न माने तो नाहेत हल्के अंदाज में मसवाक या हाथ से नाजुक जगह के अलावा कहीं हल्का सा उसको मारा जाए, यानी कि बहुत ज्यादा मार पीट की जाए। तो यानी कि हमें ये बताया गया कि मर्द जो है हमारे हाकी में, हमें उनकी इताअत करनी चाहिए। बिल्कुल, मर्द को अल्लाह ने कवाम बनाया है और हमने अल्लाह के हुक्म की अदात करते हुए उन्हें वो दर्जा देना है। बिल्कुल, वेरी गुड। जी दुनियावी लिहाज से मर्द और औरत कभी बराबर नहीं होते, लेकिन अल्लाह के यहाँ सब बराबर है। माशाल्लाह अल्लाह ताला हम पे जुल्म नहीं करता, बल्कि हम अपनी जानों पे कुछ जुल्म करते हैं, पर अल्लाह ताला को नहीं चाहता कि वो हमें अजाब दे, इसलिए हमें चाहिए कि हम नेक अमल करें। मेरी छोटी सी बच्ची ने कितना इम्पोर्टेंट पॉइंट रेज किया और ये बहुत बड़ा लेसन है। माशाल्लाह हुलक होता है बिल्ला, अल्लाह आपको और समझ दे, आपके फहम में इजाफा करे। जी मेरा बच्चा, माशाल्लाह ये बिल्कुल बहुत इम्पोर्टेंट है। कहते हैं ना अपने घर से, अपने आप से शुरू करो, अपने नफ्स से, और फिर किसी और को कहो। जी बेटे माशाल्लाह आपको तो वैसे ही इतना नरम है, आप लग रहे ऐसे ही सबसे बात करती रहे। जी बेटा बिल्कुल। और देखिए हम बहुत जल्दी बन जाते हैं ना कि हम फैसले देना शुरू कर देते हैं या फतवे। अल्लाह ताला ने कहा नहीं, आराम से समझो बात को, देखो क्या है, फिर अगर गलती हो गई तो इतने स्ट्रिक्ट ना हो जाओ, उसको माफ कर दो। वेरी गुड जी। अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए और उसके बाद किसी करना चाहिए, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक। शाबाश, देखिए चार मकामात ऐसे हैं जिसमें हुकूकुल्लाह के बाद फौरन वालिदैन की बात आई है, वालिदैन को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना। जी बेटा माशाल्लाह बिल्कुल, अकड़ तो उसी में है जो मर गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं भरत बोल रही हूँ। जी जी, हमें अगर हम कोई खबर सुने तो हमें खबर की तस्दीक करनी चाहिए और आगे नहीं फैलाना चाहिए। माशाल्लाह, हमें अजनबी लोगों को भी सलाम करना चाहिए, क्योंकि सलाम करने से जिस बंदे को हम सलाम करते हैं उसका दिल नरम हो जाता है, और आप हाय हेलो से ना काम ले और मुकम्मल इस्लामी तरीके से आप सलाम करें।
शुक्रिया। बहुत बहुत अच्छी शेयरिंग की आपने माशाल्लाह हु लक होता अल्लाह बिला जी। एक दूसरे से हसद नहीं करनी चाहिए और किसी के हमने अल्लाह का गवाह बनना है, अपने रिश्तेदारों का नहीं गवाह बनना। जी मेरा छोटा सा बच्चा, हमें अल्लाह से तौबा करनी चाहिए। लड़का लड़की, लड़का और लड़का, माशाल्लाह इतनी बड़ी सी छोटी सी मेरी बेटी ने इतनी प्यारी शेयरिंग दी है। जी ऑनलाइन सुमेरा काशिफ साहिबा, काइंडली अनम्यूट करें, शेयरिंग दें। अस्सलाम वालेकुम। मैंने ये सीखा है कि सबसे पहले तो मुनाफिकों की अल्लाह ताला ने साफ साफ बता दिए कि, और उसको चेक करना है हमने अपने आप में कि खुद हमारे में ये कोई मुनाफिक वाली कोई क्वालिटी तो नहीं है। दूसरा, किसी मुसलमान को नाहक कत्ल करना हराम है। शिर्क अल्लाह ताला ने साफ साफ अल्फाज में कह दिया कि ये कबीरा गुनाह है और ये माफ नहीं होगा। फिर अल्लाह ताला के लिए जब गवाही देनी है तो इंसाफ से बात करनी है, क्योंकि अल्लाह ताला सब चीजों की खबर रखता है। तमाम इज्जतों का मालिक सिर्फ अल्लाह ताला है, और मुनाफिक का अल्लाह ताला ने फिर बार बार इस पूरी उसमें सिपारे में बार बार अल्लाह ताला ने फरमाया, और अल्लाह ताला ने भी फरमाया कि हाविया जो है वो सबसे जो नीचा तबका होगा वो मुनाफिकों के लिए मखसूस है। और इसके अलावा तौबा करनी है, क्योंकि हम लोग अपनी जानों पे खुद जुल्म करते हैं। अल्लाह ताला तो बड़े प्यार से फरमाता है कि और मैं तुम्हें अजाब देकर क्या करूंगा, क्या करूंगा। माशाल्लाह हु लक होता है अल्लाह बिल्ला। अल्लाह ताला आपको सेहत जिंदगी दे, आपकी बेटी को सेहत कामला दे, जल्दी से वो ठीक हो जाए, और आप ऐसे ही प्यारी प्यारी शेयरिंग करती रहे। जी कुदसिया साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हमने आज की ये सीखा कि कुरान ने औरत को जो है वो सबसे ज़्यादा आला मुकाम दिया है, चाहे वरासत के मामलात हों या घरेलू ज़िंदगी के, उसमें हमारे लिए हर मामले के मुतालिक जो है वो राह मौजूद है। इसलिए अगर औरतों को कोई भी मामलात हों उसमें अल्लाह ताला से, मर्दों को औरतों के मामले में अल्लाह ताला से डरना चाहिए, क्योंकि कुरान में औरतों को बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने फजीलत दी और हर मामले में नरमी बरतने का सबक दिया है। इसके अलावा अगर हम दीन पे चलते हैं तो उसमें इतने सख्त ना हो जाए, इतनी जुनूनियत ना अख्तियार कर लें कि बगैर तस्दीक के हम किसी के ऊपर भी चढ़ दौड़े। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह ब्यूटीफुल शेयरिंग। जी शबनम साहिबा काइंडली अपनी शेयरिंग दीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। मैंने हमने आज इस बारे में ये देखा है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों को ईमान वाले जो से अल्लाह की राह में जहाद कैसे करते हैं, यानी हमने अमानत में खयानत नहीं करनी, और अगर फैसला करना है इंसाफ से करना है, खासतौर पर हम जो भी पेरेंट्स जो जिनके बड़े बच्चे बड़े हो रहे हैं उनमें इंसाफ हमने किस तरह करना है, ये बहुत बड़ा मुश्किल काम है। एक बच्चे में भी ना इंसाफ किया जाए तो फिर बहुत बड़ा मसला हो जाता है, चाहे वो हमारे वसीयत में मामला क्यों ना हो, घरेलू कोई चीज, चाहे खाने पीने की क्यों ना कोई चीज़ एशिया हो ऐसी, तो सब में बराबर का सलूक करना है। और हमें क्या कहते हैं मुनाफिकीन जो तीन दर्जे बताए मुनाफिकीन, तीन चीज़ों के बना पर रसूल अल्लाह और रसूल की अतायत नहीं करता और अल्लाह की राह में जंग नहीं करता और वो हिजरत नहीं करते, यानी हमने अपने गुनाहों की हिजरत कैसे करनी है, और हमें पता हो हमने हमारा ये गुनाह है, हमने इनको किस तरह छोड़ना है, हमने इनको छोड़ेंगे तो हमारे ये गुनाहों की समझे हिजरत ही है अल्लाह की राह में, अल्लाह की तरफ से ये। और किसी को बात अगर हमें समझानी है तो बड़े अच्छे तरीके से उनसे भली बात करनी है हमने, और गुस्सा नहीं करना। तो हम अगर हमारे अगर अपने माल अच्छे होंगे तो हमें देख के भी हमारे बच्चे और हमारे इर्द के जो से होंगे हमें फॉलो कर सकते हैं, ये है। और कोई भलाई भी हमें आती है अल्लाह की तरफ से अगर आती है, अगर कोई हमें भलाई हमारे आए तो अल्लाह की तरफ से आती है कि हमने ये काम अच्छा किया, हमें हमें उससे रिजल्ट मिलता है। अगर हमें कोई बुराई भी आ रही है, अगर हमारे माल कोई गलत है तो हमें फौरन अपने माल देखने चाहिए, हमें कोई गलती तो नहीं कि हम परेशान हो रहे हैं, हमें कोई तकलीफ पहुंच रही है, ये भी सारे अल्लाह की तरफ से ही सब कुछ होता है, हर काम में अल्लाह ही का। अल्लाह बिल्ला बहुत बहुत प्यारी शेयरिंग की आपने, अल्लाह ताला आप सबसे राजी हो, जितने प्यारे प्यारे लोग इतने प्यारे मोती ले रहे हैं। आइए दुआ के लिए हाथ बुलंद करते हैं। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله يا غفور الرحيم يا أرحم الراحمين
हमने आज तेरी रजा के लिए तेरी प्यारी किताब को पढ़ा। या अल्लाह इसको पढ़ना कबूल फरमाना, या अल्लाह हमें इस पे अमल करने वाला बनाना, या अल्लाह जो गलतियां कोताहियां मुझे पढ़ाने में पढ़ने में होगी उन्हें माफ फरमाना, या अल्लाह उन पे मेरी गिरफ्त ना करना, या अल्लाह या गफूर रहीम या अरहमुर रहीमीन हम सबको पक्का सच्चा मुसलमान बनाना, हम सबको पक्का ईमान अता फरमाना, हमें हिदायत नसीब करना, हमें अमले सौले करने की तौफीक अता फरमाना। या रब्बुल इज्जत या गफूर रहीम हमें मुनाफिक ना बनाना, हमारे अंदर कोई मुनाफिकों वाली सिफते ना हो। या अल्लाह हम सच को सच और गलत को गलत कह सकें। या अल्लाह हमें ऐसा इंसान बनाना जो तुझे पसंद हो। या अल्लाह हम ऐसे बन जाएं कि कल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात हमें नसीब हो सके, ना कि वो हमारे खिलाफ गवाह बनकर आए। या अल्लाह वो इस दुनिया से चले गए उम्मती उम्मती कहते कहते। या अल्लाह हमें उम्मते वस्त होने का सही अपना जो रोल है वो परफॉर्म करने की तौफीक अता फरमाना। या अल्लाह तमाम बच्चियां, इतनी प्यारी बच्चियां, इतने नए नए फूल जो हमारे दरमियान है, या अल्लाह इन सबको अपनी इज्जतों की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाना। या अल्लाह तमाम औरतों को अपनी इज्जतों की, अपनी असमतों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाना। या अल्लाह हमें शैतान के जाल से दूर रखना। या अल्लाह जो गलतियां हमसे पहले हो चुकी हैं, या अल्लाह उन पे हमारी पकड़ ना करना। या अल्लाह हम सच्चे दिल से तेरे हजूर तौबा करते हैं। या अल्लाह हम सच्चे दिल से तेरे हजूर तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमाना, हमारी इस्लाह कर देना और हमें सच्चे और दीन पे कायम कर देना। या अल्लाह हमें मरते हुए कलमा शहादत नसीब करना। या अल्लाह हमें सेहत कामला अता फरमाना। या अल्लाह रमजान आने वाला है, हमें सेहत देना ताकि हम बेहतरीन तरीके से इस प्यारे महीने के रोजे रख सकें और बेहतरीन तरीके से इसको तेरी इबादत में गुजार सकें। या रब्बुल इज्जत या गफूर रहीम हमें तकवा देना, हम परहेजगार बन जाएं। या अल्लाह हमें हमारी औलाद को, हमारे आने वाली नस्लों को अपना नाम लेवा बनाना। या अल्लाह हमें दीन पे इस्तकामत देना। या अल्लाह या गफूर रहीम हम सबको रिज़्क हलाल अता करना। या अल्लाह हर किस्म के हराम से हमें बचाना। या अल्लाह हर किस्म के हराम से हमें बचाना। या अल्लाह हमें मुनाफिकों में शुमार ना करना। या अल्लाह हमें मोमिनों में शुमार कर लेना। या अल्लाह हमें नेकी पे इस्तकामत अता फरमाना। या अल्लाह दीन के पे आने के बाद हमारे दिलों को टेहरा ना करना। या अल्लाह सुमेरा की बेटी को सेहत कामला अता फरमाना। या अल्लाह आंटी सोफिया को सेहत कामला अता फरमाना। या अल्लाह जितने लोग बीमार है उन्हें सेहत कामला अता फरमाना। या रब्बुल इज्जत या गफूर रहीम जो दुआएं मांगी हैं उन्हें कबूल फरमाना, जो ना मांग सके वो भी कबूल फरमाना। या अल्लाह हमारी तमाम दरख्वास्तों को कबूल फरमाना, बेशक तू ही कबूल फरमाने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।